प्रिपरेशन गोइंग ऑन? आई होप यू आर स्टडिंग वेल फॉर द एग्जाम्स. वेरी लेस टाइम इन हैंड्स नाउ, सो आई होप यू आर प्रिपेयरिंग वेल. हैव यू ऑल गॉट द पीडीएफ्स दैट यू हैड टोल्ड मी अबाउट? प्लीज रेस्पॉन्ड इफ यू हैव और हैव नॉट. जस्ट लेट मी नो इफ यू गॉट द पीडीएफ्स और नॉट. Regarding the lecture, you can ask while the lecture is on. Otherwise, you can ask any other doubts that you have outside the lecture, other than the lecture. And you can ask while the class is about to finish, or maybe you can ask or discuss the other students. But while you are interacting in my lecture, try to limit your questions, try to limit your doubts to the lecture only. Okay. So no doubts from the last class? Please check. I'll be back. I think there is some technical glitch. Is the voice fine now? Someone of you can respond. Is the voice fine now? Now, okay, good. So let's proceed for the lecture. Let me know if there is any technical glitch. We'll try to solve the problem. Okay, so we were discussing the revolt of 1857 in the last class. I told you the story is all around the discontent, as we were talking about. Story is all around the dissatisfaction, the exploitation caused by the British over the Indian people, Indian subcontinent subjects, and all the problems that was being caused by it, all the discontent that was in the Indian masses because of the exploitative policies of the British.
This is what we have seen already, the causes of the revolt: economic, political, administrative, social, religious causes. And we also saw the influence of international events, how it had a psychological repercussion on the minds of the soldiers as well as on the civilians also. And then we saw the discontent among sepoys, which was one of the immediate cause of the revolt of 1857. Fine. So we also saw the course of the revolt, and we saw that Bahadur Shah Zafar, the Mughal emperor at that time, who was just a nominal head at that time, was good evening to those joining now, who was only a nominal figure that time, nominal power that time, and the actual power was vested in the hands of the British. I told you this yesterday. And so Bahadur Shah Zafar was made the symbolic head of the revolt. Civil population in the revolt, I told you what was, you know, the how many people participated, and what was the, you know, priests, civil servants, mendicants, zamindars, day laborers, shopkeepers, artisans. So what was the participation of the civilians in the revolt of 1857, which is generally considered a sepoy mutiny. So this is about that. The leaders of the revolt of 1857. This topic we had started to see yesterday. Now, what do you mean by the leaders of the revolt of 1857, when we have already discussed that that symbolic head of the revolt was Bahadur Shah Zafar? So if he was the leader, so why are we talking about the leaders of revolt of 1857? See, as you have to understand, that is why it is necessary to study the revolt from the very beginning. That is why it's very important to, you know, see the progression of the revolt from the very beginning itself. It is, see, if this is to the new students who are coming, please don't disturb by saying something irrelevant in the class. Please concentrate on the lecture. This is a Hindi, English, both bilingual class, but it is an English medium basically. So please try to concentrate. Other students, you can inform him about the lecture. Who is a new student today, please do not write disturbing comments. It is distracting for me as well as for the other students who are studying here. So as we were discussing about the leaders of the revolt, we have already seen that Bahadur Shah Zafar was the leader of the revolt. He was made the symbolic head, the nominal emperor, who was the Mughal emperor at that time, and the real power was vested in the hands of the कंपनी एज वी हैड ऑलरेडी सीन. तो हमने ये देखा था कि जो सिम्बॉलिक हेड हैं उस टाइम पे वो बहादुर शाह जफर थे. क्या समझ रहे हैं कि लीडर्स जो हैं वो रिवोल्ट ऑफ 1857 के कौन थे? तो इससे हमें ये समझ में आता है कि जो रिवोल्ट था, जो मैंने आपको स्प्रेड बताया, तो मैंने आपको बताया कि अलग अलग जगहों से लोग राइज कर रहे थे. जो सिपॉय म्यूटनी हुई थी, मीरठ में स्टार्ट हुई थी और उसके बाद वो लोग दिल्ली तक गए थे. लेकिन आपको ये समझना ज़रूरी है कि बाकी जो लोग ज्वाइन कर रहे थे उसमें, अलग अलग जो सिविलियंस ज्वाइन कर रहे थे, स्पेशली जो एक्स रूलर्स वगैरह ज्वाइन कर रहे थे, तो दे वेर एक्चुअली द एक्चुअल लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट. ओके, सो द एक्स रूलर्स और द जमींदार्स और द प्रिंसेस हु हैड यू नो बीन फोर्स टू लीव देयर ओन लैंड और देयर ओन रीजन और देयर ओन थ्रोन बिकॉज मे बी बिकॉज ऑफ द यू नो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स. बहुत सारे लोग जिनका कि किंगडम अनेक्स किया गया था ऑन द प्रीटेक्स्ट ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, तो उन लोग भी काफ़ी डिससेटिस्फाइड थे. और अलग अलग जो पॉलिसीज थी ब्रिटिश की अगेंस्ट द एक्स रूलर्स, जो हमने देखा था स्टार्टिंग में, सब्सिडरी अलायंस की या तो पॉलिसी रही हो या फिर रिंग फेंस की पॉलिसी रही हो, अवध को जिस तरीके से मिस गवर्नेंस के प्रीटेक्स्ट पे अनेक्स किया गया था, तो ये सारी जो चीज़ें थी, तो इसमें हम देख रहे थे कि अलग अलग जगहों के लोग डिससेटिस्फाइड थे. और हमने देखा था कि लॉन्ग टर्म कॉजेज थे, जो जनता थी, जो सिविलियंस थे, जो सिपॉयज थे, जो रिलीजियस पीपल थे, जमींदार्स थे, पेजेंट्स थे, ये सारा सेक्शन हमने देखा था कि बहुत ही ज़्यादा डिससेटिस्फाइड था फ्रॉम द रूल ऑफ द या फिर मिस रूल ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट. तो ये चीज़ थी. और इसमें जो अलग अलग लीडर्स अलग अलग जगहों पे राइज होते हैं, तो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट देम कि
हर एक रीजन से, सिंस ये जो अलग अलग जगहों के लोग थे वो सिपॉय म्यूटिनी में ज्वाइन कर रहे थे, जब उन्होंने देखा कि जो लॉन्ग टर्म कॉजेस थे डिसकंटेंट के, जब उन लोगों ने देखा कि सिपॉय म्यूटिनी हुई है, कुछ ऐसा एक ब्रेकआउट हुआ है ब्रिटिश के अगेंस्ट, तो सब लोगों ने उसको ज्वाइन करने की सोची और सब लोगों ने सोचा कि उसको हम जितना ज़्यादा लार्ज स्केल मूवमेंट बना सकते हैं बना सकें, क्योंकि काफ़ी डिसकंटेंट था 100-150 सालों का, और ऐसी पहली कोशिश हुई थी ऑन अ लार्ज स्केल कि ब्रिटिश के अगेंस्ट ही सब कोई मिलके एक रिवोल्ट कर रहे हैं, एक रिबेलियन कर रहे हैं, तो सब कोई जितने भी लोग ब्रिटिश से बहुत परेशान थे, उनकी पॉलिसीज से बहुत परेशान थे, वो इसका एक पार्ट बनना चाहते थे, और इसीलिए ये जो लीडर्स हैं अलग अलग जगह पे, लीडर्स की हम बात करते हैं कि अलग अलग जो स्प्रेड हो रहा था रिवोल्ट का अलग अलग ज्योग्राफिकल सेटिंग में, तो वहाँ पे लीडर्स कौन कौन थे. ओके, सो दैट्स व्हाई वी आर स्टडिंग अबाउट द लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट ऑफ 1857. सो डिड यू अंडरस्टैंड सुमित, और स्टिल यू हैव एनी डाउट? लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट का मतलब यही है कि अलग अलग जगहों पे, जैसे रानी लक्ष्मीबाई अपने झांसी के लिए लड़ रही हैं, तांत्यातो पे हम देखेंगे, नाना साहेब हम देखेंगे, तो इस तरीके से अलग अलग जगहों पे रिवोल्ट के जो लीडर्स थे, जो लोग ब्रिटिश के अगेंस्ट जो है वहाँ पे अपना जो आर्मी लेके आए, या फिर जिस भी तरीके से वो एक जो म्यूटिनी हुई थी सिपॉयज की, जो म्यूटिनी हुई थी उन सोल्जर्स को, वो उसी म्यूटिनी को वो एक रिवोल्ट का टर्म दे रहे थे, एक रिबेलियन का टर्म दे रहे थे, और इनफैक्ट एक वॉरफेयर का टर्म दे रहे थे. ठीक है, तो अलग अलग जगहों पे जो अलग अलग लीडर्स राइज हो रहे थे, ये लीडर्स की हम बात कर रहे हैं. सी ज्योग्राफिकल सेटिंग, कुछ लोगों को डाउट्स है यहाँ पे, तो अलग अलग लीडर्स जो हैं, हमने क्या बात की कि मीरठ में यहाँ पे जो सिपॉय म्यूटिनी शुरू हुई है, और फिर ये लोग दिल्ली की तरफ मूव करते हैं. दिल्ली की तरफ क्यों मूव कर रहे हैं? क्योंकि दिल्ली जो है वो सेंटर था ऑफ द मुगल रूल जो था वहाँ का सेंटर कहाँ था, उनका जो कैपिटल था या बेस जो था वो हमेशा नॉर्दर्न इंडिया में रहा था, दिल्ली में रहा था. तो ये जो मीरठ के लोग जिन्होंने सिपॉय म्यूटनी की थी, जो सोल्जर्स थे, हमने देखा लास्ट क्लास में कि वो यहाँ से मूव करके दिल्ली की तरफ जा रहे हैं. क्यों गए दिल्ली की तरफ? क्योंकि वो जो पुराने एम्परर थे, पुराने मुगल एम्परर थे, उन्हीं को उन्होंने एक सिम्बॉलिक हेड माना, क्योंकि अभी क्या है, ब्रिटिश रूल है पूरे कंट्री में, तो वो क्या चाहते हैं कि पुराने जो एम्परर थे बहादुर शाह जो जफर थे, उन्हीं को वापस फिर से थ्रोन दिलवाया जाए पूरे सारे लीडर्स की मदद से, ताकि वो जो मुगल रूल है वो वापस आ सके और सब कोई मिलके ब्रिटिश को इंडिया से भगा सके. तो ये उनके दिमाग में एक एम था. तो इसमें ये तो सिर्फ सोल्जर्स थे जो मीरठ से लेके दिल्ली तक गए थे, लेकिन उनको इसमें हेल्प चाहिए थी सिविलियंस की. तो अलग अलग जगहों पे लोग अपने अपने किंगडम से डिसकंटेंटेड भी थे, अलग अलग जगहों पे लोग अपने जिन लोगों ने अपना किंगडम खोया था, जिन लोगों का किंगडम अनेक्स हुआ था, तो वो लोग भी काफ़ी डिससेटिस्फाइड थे. जैसे कि रानी लक्ष्मीबाई जो है, उनको भी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के बेसिस पे उनका किंगडम अनेक्स करने की कोशिश की गई थी. तो ऑब्वियसली फॉर एग्जांपल शी वाज डिससेटिस्फाइड विद ऑल ऑफ दिस. तो वो भी 1857 की म्यूटनी के बारे में जब सुनती हैं कि सोल्जर्स इस तरीके से रिवोल्ट करके दिल्ली की तरफ जा रहे हैं, तो वो भी उसको अपने जो झांसी में है वहाँ पे एक रिवोल्ट की तरह, एक लड़ाई की तरह शुरुआत कर देती है. नाना साहिब जो है वो भी एक शुरुआत कर देते हैं, बेगम हजरत महल जो है वो भी अपनी जगह पर लड़ाई की शुरुआत कर देती है. तो अलग अलग जगह पर ये रिवोल्ट जो है इरप्ट होने लगता है. गॉट इट सुमित? आर यू अंडरस्टैंडिंग? तो इन्हीं लीडर्स की हम बात कर रहे हैं, अलग अलग जगहों पे ये जो रिवोल्ट हो रहे हैं उनका एक एक कोई लीडर रहा होगा, उन लीडर्स की हम बात कर रहे हैं. सुमित, आर यू अंडरस्टैंडिंग? दिस वाज योर डाउट. डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट डू वी मीन बाय द लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट? क्विकली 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 प्लीज रिस्पॉन्ड. ओके, सो आई विल प्रोसीड सिंस यू आर नॉट आंसरिंग. लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट से हमारा यही मतलब था. एंड सो व्हाट हैव यू अंडरस्टूड सुमित? प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, व्हाट हैव यू अंडरस्टूड बाय द लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट? टेल मी, क्या समझ आया आपको लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट से? प्लीज राइट डाउन. तो दिल्ली में जब हमने देखा कि नॉमिनल एंड सिंबॉलिक हेड जो है लीडरशिप
जो है वो मुगल एम्परर बहादुर शाह को दी गई, बट द रियल कमांड जो था सोल्जर्स का, कोर्ट ऑफ सोल्जर्स का, वॉज हेडेड बाई जनरल बख्त खान. रिमेंबर दिस नेम. डेली में जो है जनरल बख्त खान जो है, गुड इवनिंग टू दोस्ट ज्वाइनिंग नाउ, इन्होंने एक तरीके से सोल्जर्स की जो कमान है, याद रखिए जो बहादुर शाह जफर हैं ये वन ऑफ द वीकेस्ट लिंक साबित होते हैं. ये इनको एम्परर बनाना एक तरीके से कहीं ना कहीं गलत डिसीजन साबित होता है. ऐसा वो एज थे, काफ़ी एज हो चुकी थी उनकी, वो पावरलेस भी हो चुके थे अभी तक. तो ये जो है चीज़, ये वीक लिंक एक तरीके से साबित होती है इस रिवोल्ट की. और so he was a weak ruler, he was a weak emperor, and he was considered the weakest link in the revolt, Bahadur Shah. And the real command जो है, क्योंकि वो काफ़ी aged थे, soldiers को वो नहीं command कर सकते थे, तो एक तरीके से court of soldiers को जो command कर रहे थे Delhi में, वो general Bakht Khan थे, who had led the revolt of Bareilly troops and brought them to Delhi. ठीक है. सो एवरीवेयर हम लोग देखेंगे कि अलग अलग जगहों पे जो लीडर्स हैं वो कौन सोल्जर्स को कमांड कर रहे थे और कौन जो है रिवोल्ट में हिस्सा ले रहे थे. तो लीडर्स के नाम हमें इसलिए जानने जरूरी है. कोर्ट कंसिस्टेड ऑफ 10 मेंबर्स, 6 फ्रॉम द आर्मी एंड 4 फ्रॉम द सिविलियन डिपार्टमेंट्स. द कोर्ट कंडक्टेड द अफेयर्स ऑफ द स्टेट इन द नेम ऑफ द एम्परर. तो ये जो कोर्ट ऑफ सोल्जर्स की हम बात कर रहे हैं जो रिवोल्ट का हिस्सा बनी, सिंस बहादुर शाह जफर जो हैं वो काफ़ी एज्ड हैं, पावरलेस हो चुके हैं, तो इसलिए ही कुड नॉट बी पार्ट ऑफ द रिवोल्ट फिजिकली. ही कुड नॉट गो आउट एंड फाइट द बैटल. वहाँ पर जो भी लड़ाई हो रही थी उसमें उसका वो पार्ट नहीं बन सकते थे. उनको एक सिम्बॉलिक हेड बनाया गया था, लेकिन जो कोर्ट ऑफ सोल्जर्स उनकी तरफ से लड़ रहे थे उनको कौन हेड कर रहे थे? जनरल बख्त खान. द कोर्ट कंडक्टेड द अफेयर्स ऑफ द स्टेट इन द नेम ऑफ द एम्परर. एम्परर के नाम पे यही कोर्ट जो है अफेयर्स ऑफ द स्टेट चलाता था. एंड बहादुर शाह जफर जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, ही वाज परहैप्स द वीकेस्ट लिंक इन द चेन ऑफ लीडरशिप ऑफ द रिवोल्ट. वीक पर्सनालिटी, ओल्ड एज, लैक ऑफ लीडरशिप क्वालिटीज क्रिएटेड पॉलिटिकल वीकनेस एट द नर्व सेंटर. तो एक तरीके से ये लास्ट में हम देखेंगे कि फेलियर का भी एक कारण बनता है रिवोल्ट का, कि उसको सप्रेस कर दिया जाता है. अब नेक्स्ट लीडर की बात करते हैं. हमने जनरल बख्त खान देखा. नेक्स्ट लीडर इज नाना साहेब. कानपुर में द नेचुरल चॉइस जो थे वो नाना साहेब थे. ये अडॉप्टेड सन थे लेट लास्ट पेशवा बाजीराव सेकंड के. ये इसलिए इनको डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत ही ये डिससेटिस्फाइड थे. अडॉप्टेड सन थे इसलिए इनको ऑफिशियली जो कंपनी है अपना थ्रोन लेने नहीं दे रही थी. सो दिस वॉज वन ऑफ द मेजर डिसकंटेंट जो नाना साहेब को था. ही वॉज रिफ्यूज द फैमिली टाइटल, बैनिश्ड फ्रॉम पूना, जो महाराष्ट्र के एरिया में ये लोग सब पेशवा का जो रूल था आपको पता है, ये वॉज लिविंग. तो ये इनको रिफ्यूज कर दिया गया था फैमिली टाइटल और पूना से इनको निकाला दे दिया गया था. तो ये कानपुर के पास आके रह रहे थे. एंड नाना साहेब एक्सपेल द इंग्लिश फ्रॉम कानपुर. ये लड़ाई यहाँ पे लड़ते हैं और इंग्लिश को कानपुर से एक्सपेल कर देते हैं, प्रोक्लेम अपने आप को पेशवा डिक्लेयर करते हैं और बहादुर शाह जफर को अपनी जो एम्परर ऑफ इंडिया डिक्लेयर करते हैं और अपने आप को उनका गवर्नर डिक्लेयर करते हैं. Sir Hugh Wheeler, commanding the station, surrendered on June 27 and was killed on the same day. तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कानपुर के जो लीडर हैं वो नाना साहेब हैं. फिर हम देखते हैं नेक्स्ट लीडर को, बेगम हजरत महल. बेगम हजरत महल took over the reins at Lucknow, where the rebellion broke out on June 4th, 1857, and popular sympathy was overwhelmingly in favor of the deposed Nawab. ओके. सो हर सन्स, फिर इसके बारे में डिस्क्रिप्शन है कि रेगुलर एडमिनिस्ट्रेशन एक ऑर्गेनाइज किया गया था विथ इम्पॉर्टेंट ऑफिसर्स शेयर इक्वली बाय मुस्लिम्स एंड हिंदूज. और उनके बेटे जो बिरजिस कादिर हैं उनको प्रोक्लेम किया गया था नवाब. और जो ये स्लाइड है उन्हीं की, बेगम हजरत महल की जो लखनऊ में रिवोल्ट उन्होंने कैरी आउट किया था उसी के बारे में डिस्क्रिप्शन है.
और कैंपबेल जो है लखनऊ में न्यू कमांडर इन चीफ जो है वो इवैक्यूएट करते हैं यूरोपियंस को विद द हेल्प ऑफ गोरखा रेजिमेंट्स, और मार्च 1858 में सिटी वाज फाइनली रिकवर्ड बाय द ब्रिटिश। तो हम लास्ट में जब सप्रेशन वाला टॉपिक देखेंगे कि ये जो रिवोल्ट है हर जगह पे ब्रेकआउट जरूर हो रहा था, लेकिन बाद में इसको जो है ब्रिटिश सप्रेस कर देते हैं। लेकिन गुरिल्ला एक्टिविटीज होती रहती हैं कंटिन्यू टिल सितंबर ऑफ द सेम ईयर। गुरिल्ला एक्टिविटी आपको पता होगा, गुरिल्ला वॉरफेयर जो होता है, छुपके वॉर करना, या फिर फॉरेस्टेड एरियाज में मोस्टली इसको किया जाता है कि कहीं भी आप ओपनली जो दुश्मन है या जो ओपोनेंट्स हैं उनको डायरेक्टली बैटल फील्ड में नहीं मिलते हैं, बल्कि छुपके या गुरिल्ला वॉरफेयर की तरह उन पे अटैक करते हैं। सो दिस इज वन सच टेक्निक ऑफ वॉरफेयर। सो फार सो गुड एवरीवन। ओके, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट रूलर, खान बहादुर। बरेली में देखते हैं ये जो रिवोल्ट है उसको संभाल रहे हैं खान बहादुर जो हैं। डिसेंडेंट ऑफ द फॉर्मर रूलर ऑफ रोहिलखंड वाज प्लेस्ड इन द कमांड बरेली में, एंड नॉट एंथुजियास्टिक अबाउट द पेंशन बीइंग ग्रांटेड बाय द ब्रिटिश, ही ऑर्गेनाइज्ड एन आर्मी ऑफ 40,000 सोल्जर्स एंड ऑफर्ड स्टिफ रेजिस्टेंस टू द ब्रिटिश। तो दिस वॉज अबाउट खान बहादुर। कुंवर सिंह, यू नो, बिहार के रूलर थे ये, बिहार के जमींदार थे ये, एंड इन बिहार रिवोल्ट वॉज लेड बाई कुंवर सिंह, जमींदार थे ये जगदीशपुर के, एंड वो काफ़ी ओल्ड थे, 70 ईयर्स की इनकी उम्र थी जब इन्होंने रिवोल्ट का ये रिवोल्ट के पार्ट बने थे। ओल्ड मैन इन हिज 70s, ही नर्स्ड अ ग्रज अगेंस्ट द ब्रिटिश हु हैड डिप्राइव्ड हिम ऑफ हिज स्टेट्स, इनके स्टेट्स को छीन लिया गया था, तो इसलिए इन्होंने एक तरीके से ग्रज था इनको अगेंस्ट द ब्रिटिश। जैसा हमने देखा था बहुत सारे जमींदार्स, बहुत सारे तलुकदार्स को ब्रिटिश के अगेंस्ट इसीलिए ग्रज था, डिस्कंटेंट था उनके अंदर, क्योंकि उनकी जो स्टेट्स हैं, उनकी प्रॉपर्टीज, उनके जो लैंड है उसको कॉन्फिस्केट कर लिया था ब्रिटिश ने बहुत सारे अलग अलग प्रीटेक्स्ट के अंडर। तो इसलिए कुंवर सिंह भी उसमें से एक थे, और उन्होंने उनको भी ये ग्रज था, इसलिए उन्होंने ओपनली इस रिवोल्ट में अगेंस्ट द ब्रिटिश हिस्सा लिया था। अनहेजिटेटिंगली इन्होंने ज्वाइन किया सिपॉयज व्हेन दे रीच्ड आरा फ्रॉम दानापुर। ठीक है, मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद के, ही वॉज अनदर रिमार्केबल लीडर ऑफ द रिवोल्ट, एंड ही वॉज अ नेटिव ऑफ मद्रास एंड हैड मूव टू फैजाबाद इन द नॉर्थ वेयर ही फॉट अ स्टिफ बैटल अगेंस्ट द ब्रिटिश ट्रूप्स। इमर्ज एज वन ऑफ द रिवोल्ट्स एक्नॉलेज्ड लीडर्स व्हेन वंस इट ब्रोक आउट इन अवध। तो जैसे मैं हर रूलर के बारे में आपको बता रही हूँ, तो लक्ष्मीबाई जैसे हैं, इनके बारे में आपको बहुत डिटेल में पढ़ना है, बट यू डू नॉट नीड टू रीड इन वेरी मच डिटेल अबाउट एवरी लीडर, क्योंकि काफ़ी लीडर्स थे ये जो भी इंपॉर्टेंट थे मैंने आपको डिस्कस कराया है, बट इसके अलावा भी बहुत सारे लीडर्स हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में सबके बारे में रिसर्च नहीं करनी है, बट यू मस्ट रिमेम्बर कि इनकी फाइट जो है, जो भी लीडर्स हैं उनके नाम आपको याद रखने हैं, वो कहाँ से कहाँ पे जो है रिवोल्ट का हिस्सा बनते हैं, मतलब कौन सी जोग्राफिकल एरिया में वो बनते हैं, किस इंग्लिश ऑफिशियल्स के साथ उनकी लड़ाई होती है, ये सब जो लिस्ट है, टाइम पीरियड आपको याद रखना है, ईयर याद रखना है, तो ये सारी चीज़ें जो एक ब्रॉड फ्रेमवर्क है लीडर्स के बारे में, ये आपको चीज़ें याद रखनी है। मोस्टली द क्वेश्चंस विल कम फ्रॉम हियर। सो फार सो गुड। ओके, रानी लक्ष्मीबाई जो है इनके बारे में बात कर लेते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट रिमार्केबल वुमेन इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, तो इनके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। मोस्ट आउटस्टैंडिंग लीडर जो थी इस रिवोल्ट की, रानी लक्ष्मीबाई, अज्यूम द लीडरशिप ऑफ द सिपॉयज एट झांसी। आपको लॉर्ड डलहौजी जो है गवर्नर जनरल, हैड रिफ्यूज टू अलाउ हर अडॉप्टेड सन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। जब मैंने आपको बताया था, तो मैंने बताया था कि ये जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स था, उसमें कोई अडॉप्टेड अगर सन है किसी रूलर का, तो उसको जो कंपनी ऑफिशियल्स है, जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स हैं, उसको अलाउ नहीं कर रहे थे थ्रोन पे सक्सेसर बनने का, और वो जो उस प्रिटेक्स्ट पे
कि उस रूलर का कोई भी बायोलॉजिकल सन नहीं है, तो इस प्रिटेक्स पे वो उस थ्रोन को अनेक्स कर ले रहे थे, उस किंगडम को अनेक्स कर ले रहे थे। तो झांसी में भी ऐसा ही था कि जो रानी लक्ष्मीबाई हैं उनके एक अडॉप्टेड सन थे, लेकिन उस अडॉप्टेड सन को जो ब्रिटिश हैं वो थ्रोन पे बैठने नहीं देना चाहते थे, क्योंकि वो झांसी को अनेक्स करना चाहते थे, और यही रीज़न था कि दोनों के बीच में टसल होता है। एंड फाइनली शी सकम्स टू द इंजरीज एंड झांसी जो है वो ब्रिटिश ही कैप्चर कर लेते हैं। लॉर्ड डलहौजी हैड अलाउड द गवर्नर जनरल हैड रिफ्यूज टू अलाउ हर अडॉप्टेड सन टू सक्सीड टू द थ्रोन आफ्टर हर हस्बैंड राजा गंगाधर राव डाइड एंड हैड अनेक्स द स्टेट बाय एप्लीकेशन ऑफ द इन फेमस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है ये मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस कराया है। ड्रिवन आउट ऑफ झांसी बाय ब्रिटिश फोर्सेज, उन्होंने अपना बैटल क्राई दिया था कि मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी या फिर आई शेल नॉट गिव अवे माई झांसी। इन्होंने अपना एक बैटल क्राई दिया था और उनकी जिद थी कि जो झांसी है उनका जो किंगडम है वो ब्रिटिश को किसी भी हालत में शी विल नॉट यील्ड। शी वॉज जॉइन बाई तांतिया तोपे, अ क्लोज एसोसिएट जो नाना साहेब के थे आफ्टर द लॉस ऑफ कानपुर। रानी ऑफ झांसी एंड तांतिया तोपे मार्च टूवर्ड्स ग्वालियर वे दे वे हेल्ड बाय द इंडियन सोल्जर्स। लेकिन जो सिंधिया हैं, सिंधिया जो लोकल रूलर थे, उन्होंने डिसाइड किया कि वो इंग्लिश को हेल्प करेंगे, तो एक तरीके से ये ट्रेचरी हो गई थी बाय द सिंधियाज। और यहाँ पे अगर वो साथ दे देते रानी लक्ष्मीबाई का और तांतिया तोपे लोगों का, तो यहाँ पे एक बहुत मेजर टर्न ओवर हो सकता था इस बैटल में, इस रिवोल्ट में। लेकिन सिंधियाज ने ऐसा नहीं किया और उन्होंने इंग्लिश का साइड लिया, और इसलिए जो नाना साहेब और जो तात्या तोपे हैं और रानी लक्ष्मीबाई हैं, उनको कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सिस्टम नहीं मिल पाया। नाना साहेब जो है प्रोक्लेम किए गए पेशवा एंड प्लान्स वे चॉकड आउट फॉर मार्च इनटू द रिवोल्ट। लेकिन ग्वालियर जो है इट वाज रिकैप्चर्ड बाय द इंग्लिश इन 1858। सप्रेशन, फिर हम देखते हैं कि किस तरीके से सप्रेशन जो है शुरू हो जाता है रिवोल्ट का। रिवोल्ट को सप्रेस कर दिया जाता है, रिवोल्ट वॉजेंट अ सक्सेसफुल वन, और इसके लिए काफ़ी फिर बाद में कॉन्सिक्वेंसेस, बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्सिक्वेंसेस, बहुत ही वर्स कॉन्सिक्वेंसेस इंडियंस को फेस करना पड़ता है। रिवोल्ट जो है इट वॉज फाइनली सप्रेस्ड। ब्रिटिश कैप्चर दिल्ली ऑन September 20, 1857 आफ्टर प्रोलॉन्ग एंड बिटर फाइटिंग। जॉन निकल्सन जो है लीडर ऑफ द सीज वॉज बैडली वाउंडेड एंड लेटर सकम्ब टू हिज इंजरीज। बहादुर शाह वॉज टेकन एज प्रिजनर। रॉयल प्रिंसेस जो हैं दे वे कैप्चर्ड एंड बिचर्ड ऑन द स्पॉट। बहुत ही बुरी तरीके से वेंजेंस, रिवेंज जो है इस रिवोल्ट का लिया गया था, बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया गया था। बदला जो है इंग्लिश जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे उन्हें कहीं ना कहीं बहुत ह्यूमिलेटिंग फील हो रहा था कि रिवोल्ट इतने ज़्यादा लार्ज स्केल पे स्प्रेड हो गया था और वो कुछ नहीं कर पाए थे। तो इसके लिए बाद में जब वो एक तरीके से रिवोल्ट को सप्रेस करना करने की शुरुआत करते हैं, तो जो भी रिवेंज है, जो वेंजेंस है, जो लीडर्स रहे रिवोल्ट के, उनसे वो बहुत बुरी तरीके से वेंजेंस लेते हैं रिवोल्ट ले का। रॉयल प्रिंसेस वे कैप्चर्ड एंड बुचर्ड ऑन द स्पॉट। रॉयल जो प्रिंसेस हैं वो कैप्चर कर लिए जाते हैं, उनको बुचर कर दिया जाता है ऑन द स्पॉट। पब्लिकली शॉट कर दिया जाता है एट पॉइंट ब्लैंक रेंज बाई हडसन हिमसेल्फ। ब्रिटिश ऑफिशियल थे ये। द एम्परर वॉज एग्जाइल टू रंगून वेर ही डाइड इन 1862। दस द ग्रेट हाउस ऑफ मुगल्स वॉज फाइनली एंड कम्प्लीटली एक्सटिंग्विश। मुगल जो इतने सालों का जो मुगल रूल था इट वॉज एक्सटिंग्विश, इट वॉज फिनिश्ड। टेरेबल वेंजियंस वॉज रीक्ड ऑन द इनहेबिटेंट्स ऑफ डेली। विद द फॉल ऑफ डेली द फोकल पॉइंट ऑफ रिवोल्ट डिसअपियर्ड। वन बाय वन जो है ऑल द ग्रेट लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट फेल। जो हमने लीडर्स की बात की, अलग अलग जगह पे राइज कर रहे थे, तो अलग अलग कंपनी ऑफिशियल्स अपनी टीम भेजती है वहाँ पे, या अपने छोटे छोटे आर्मी के टुकड़ों को भेजती है, और इस तरीके से हर एक जो लीडर था रिवोल्ट का, या हर जगह जोग्राफिकल सेटिंग में उस रिवोल्ट को सप्रेस किया जा रहा था। मिलिट्री ऑपरेशंस फॉर द रिकैप्चर ऑफ कानपुर वॉज क्लोजली एसोसिएटेड विद द रिकवरी ऑफ लखनऊ। कैम्बल जो थे ही ऑक्यूपाइड कानपुर ऑन December 6, 1857। नाना साहेब को भी डिफीट कर दिया जाता है एट कानपुर। वो नेपाल फिर एस्केप कर जाते हैं एंड ही नेवर उनके बारे में फिर से कभी नहीं सुना जाता है। क्लोज एसोसिएट तांतिया तोपे जो थे ही एस्केप इन द जंगल्स ऑफ सेंट्रल इंडिया बट वॉज कैप्चर्ड वाइल स्लीप। रानी ऑफ झांसी हैड डाइड ऑन द बैटल फील्ड अर्लियर। उनकी डेथ पहले ही हो चुकी है बैटल फील्ड पे। झांसी जो है रिकैप्चर कर लिया जाता है बाई ह्यू ग्रोस। बाई 1859 कुंवर सिंह जो है, बख्त खान, खान बहादुर खान ऑफ बरेली, अलग अलग जो हमने लीडर्स देखे,
They were all dead while the Begum of Awadh was compelled to hide in Nepal. Banaras mein ek rebellion organized kiya ja raha tha, which was mercilessly suppressed by Neel, Colonel Neel, who put to death all suspected leaders and even disorderly sepoys. तो जो बाद में रिवेंज लिया जा रहा है या वेंजियंस लिया जा रहा है अगेंस्ट द लीडर्स ऑफ द रिवोल्ट, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इनह्यूमन है, एक तरीके से इनह्यूमन तरीकों से उनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने रिवोल्ट में हिस्सा लिया, तो इसकी सज़ा उन्हें दे रहे हैं जो ब्रिटिश हैं. रानी ऑफ झांसी जो हैं, शी डाइड ऑन द बैटल फील्ड. और जो बाय द एंड ऑफ 1859 ब्रिटिश अथॉरिटी ओवर India was fully re-established. So by the end of 1859, जो 1857 में मई में जो शुरुआत हुई वो 1859 के ख़त्म होते होते रिवोल्ट को पूरी तरीके से सप्रेस कर दिया गया बाई द ब्रिटिश, और फिर से ब्रिटिश जो अथॉरिटी है उसने इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर अपना कब्जा जमा लिया. British government had to pour immense supplies of men, money and arms into the country, though the Indians had to later repay the entire cost through their own suppression. ठीक है, तो दिस इज अबाउट द रिवोल्ट, कि रिवोल्ट को कैसे सप्रेस किया गया है. गुड इवनिंग टू दोज जॉइनिंग नाउ. So far, so good, everyone. फेलियर ऑफ द रिवोल्ट, तो रिवोल्ट जो है सप्रेस कर दिया गया है, फेल हो जाता है एक तरीके से, अपने जो भी एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स है उसको अचीव नहीं कर पाता है, तो देर इज़ अ फेलियर ऑफ द रिवोल्ट. तो इसको देख लेते हैं, कॉजेज क्या थे फेलियर के. लिमिटेड टेरिटोरियल एंड सोशल बेस जो था, जो लोग इन्वॉल्व हुए बेसिकली. बेस का क्या मतलब है, सोशियोलॉजिकल और टेरिटोरियल बेस का क्या मतलब है, कि कितने ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हुए थे रिवोल्ट में, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड लोग इन्वॉल्व हुए थे. ईस्टर्न, सदर्न एंड वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया जो है वो बिल्कुल कम या फिर बहुत लेस अफेक्टेड रहता है. दिस वॉज प्रॉबली क्योंकि उनके अर्ली अपराइजिंग्स जो थे अपने रीजन में वो ब्रूटली सप्रेस किए जा चुके थे ऑलरेडी बाय द कंपनी. तो इसलिए फिर से जब रिवोल्ट ऑफ 1857 होता है तो वो लोग उसका हिस्सा नहीं बनते हैं, और मेनली जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया है वही जो है इस रिवोल्ट का हिस्सा बनता है. क्रूशल सपोर्ट जो है ऑफ सर्टन सेक्शंस ऑफ इंडियंस टू द ब्रिटिश अथॉरिटीज़. यूनिटी की कमी हमेशा रही है इंडिया में, मैंने आपको हमेशा से बताया जब से हम पढ़ रहे हैं मॉडर्न इंडिया, कि ब्रिटिश को कभी भी एक यूनिफाइड अपोजिशन नहीं मिला, यूनिफाइड एक बैटल नहीं मिला ब्रिटिश को इंडिया में, इंडियंस ने कभी एक यूनिफाइड बैटल नहीं थ्रो किया. तो इसलिए जो ब्रिटिश हैं वो छोटे छोटे टुकड़ों को बहुत ईजिली हरा सकते थे, और सिंस इंडिया में यूनिटी की बहुत कमी थी, हमने देखा था जब कॉन्ट्री के से आपस में ही थ्रोन के लिए एक कॉम्पिटिशन जो था, और इस कॉम्पिटिशन की वजह से लोग एक दूसरे के लिए फेथफुल नहीं थे, और वो लोग ब्रिटिश के साथ जाके अलायंस बना रहे थे अपने ही लोगों के खिलाफ. तो इसलिए जो ब्रिटिश हैं वो काफ़ी धीरे धीरे स्ट्रांग होते जाते हैं, जो यूनिटी है उसका फ़ायदा उठाते जाते हैं, लोग आपस में लड़ रहे हैं उस चीज़ का वो फ़ायदा उठाते जाते हैं, और धीरे धीरे लास्ट में जाके वो समझ जाते हैं कि यहाँ पे यूनिटी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. तो कई बार वो डिवाइड एंड रूल करके भी रूल करना जानते हैं, और अलग अलग तरीकों से अलायंस बना के भी वो रूल करते हैं. तो ये जो रिवोल्ट होता है उसमें भी हम यूनिटी की कमी देखते हैं, कि बहुत सारे सेक्शंस जो थे इंडियन पब्लिक के वो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ के ही साइड में थे. वो जो ये सिपॉय म्यूटिनी हो रही थी या फिर जो अलग अलग रूलर्स थे तो उनके साथ में वो उन्होंने सपोर्ट नहीं किया, और इंस्टेड उन्होंने ब्रिटिश अथॉरिटीज़ को ही सपोर्ट किया. सर्टन क्लासेस एंड ग्रुप्स डिड नॉट जॉइन एंड इन फैक्ट वर्क अगेंस्ट द रिवोल्ट. इन फैक्ट उन्होंने रिवोल्ट के अगेंस्ट भी जाके काम किया. बिग जमींदार्स एक्टेड एज ब्रेक वाटर्स टू स्टॉर्म. इवन अवध तालुकदार्स बैक्ड ऑफ सिंस वंस प्रोमिसज ऑफ लैंड रिस्टिट्यूशन वेयर स्पेल्ट आउट. अब हुआ क्या था, मैंने आपको बताया था कि पेजेंट्स जो थे और जमींदार्स और जो ब्रिटिश थे, तो इनके बीच में रेवेन्यू ये इनको देते थे, ये इनको देते थे. एक्सप्लॉयटेशन जो है रेवेन्यू के वजह से पेजेंट्स का हो रहा था. तो हमने देखा कि रिवोल्ट में जो है ये दोनों सेक्शन अगेंस्ट द ब्रिटिश रिवोल्ट करना चाहता है, क्योंकि ये दोनों ही डिससेटिस्फाइड हैं
जो मिडिलमैन हैं, मनी लेंडर्स हैं या फिर जो ज़मींदार्स हैं, वो इसलिए डिससैटिस्फाइड हैं क्योंकि जो इनके लैंड्स हैं वो कन्फिस्केट कर लिए गए थे बाय द ब्रिटिश पेजेंट्स. इसलिए डिससैटिस्फाइड थे बिकॉज ऑफ द हाई टैक्सेस, वेरी हाई टैक्सेस. ये डेट सर्कल में एक तरीके से फंस के रह गए थे. तो इनका ये रीज़न था, इनका ये रीज़न था. सब अपने अपने अलग रीजंस की वजह से फाइट कर रहे थे ब्रिटिश के साथ, डिसकंटेंटेड थे. लेकिन ब्रिटिश ने क्या किया, इस रिवोल्ट को कमज़ोर करने के लिए ये जो यूनिटी थी इसको तोड़ दिया, और जो ये ज़मींदार्स या मिडिल मैन जो थे उनको अपने साइड कर लिया. उन्होंने इन्हें ये लालच दिया कि आपके जितने भी लैंड कॉन्फिस्केट हुए हैं हम आपको वापस कर देंगे. तो अगर ज़मींदार्स को आप उनके लैंड वापस कर रहे हैं, तालुकदार्स को उनके लैंड वापस कर रहे हैं, तो उन्हें फिर ब्रिटिश से कोई दिक्कत नहीं थी, और उन्होंने भी बहुत खुशी खुशी ब्रिटिश का साथ दे दिया. तो ये जो पेजेंट्स है वो अकेले रह जाते हैं और इस तरीके से रिवोल्ट जो है वीकन हो जाता है. इवन अवध के तालुकदार, इनके बारे में हमने डिस्कस किया था पहले, बैक्ड ऑफ वंस द प्रॉमिस ऑफ लैंड रिस्टिट्यूशन वाज स्पेल्ड आउट. मनी लेंडर्स एंड मर्चेंट्स सफर्ड द रैथ ऑफ द म्यूटिनियर्स बैडली एंड एनी वे सॉ देयर क्लास इंटरेस्ट बेटर प्रोटेक्टेड अगेंस्ट द ब्रिटिश पेट्रनेज. कुछ लोग अपने जो मीन्स हैं फुलफिल होते देख रहे थे ब्रिटिश के अंडर ही, इसलिए वो नहीं चाह रहे थे कि ब्रिटिश यहाँ से जाए. ब्रिटिश का रहना एक तरीके से उनके लिए एक पॉजिटिव ही चीज़ हो रही थी, तो इसलिए वो नहीं चाहते थे कि वो ब्रिटिश यहाँ से जाए. और उन्होंने जब रिवोल्ट हुआ तो ब्रिटिश के अगेंस्ट ही कुछ भी नहीं किया, और उन्होंने रिवोल्ट जो कर रहे थे उन्हीं के अगेंस्ट, अपने ही लोगों के अगेंस्ट उन्होंने काम किया. एजुकेटेड इंडियंस जो थे उन्होंने इस रिवोल्ट को एक बैकवर्ड लुकिंग रिवोल्ट की तरह देखा, सपोर्टिव ऑफ द फ्यूडल ऑर्डर देखा एंड एज अ रिएक्शन ऑफ ट्रेडिशनल कंजर्वेटिव्स. तो इन्होंने ये सोचा, जो पढ़े लिखे लोग थे वो ये सोच रहे थे कि जो ये ट्रेडिशनल जो कंजर्वेटिव लोग होते हैं, तो कुछ नया आ रहा है, मॉडर्निटी आ रही है, ब्रिटिश के रूल से मॉडर्निटी आ रही है, तो उसके अगेंस्ट हैं ये लोग, इसलिए वो लोग रिवोल्ट कर रहे हैं. वो सही जो रीज़न था उसको पकड़ नहीं पाए, समझ नहीं पाए, और इसलिए वो इस रिवोल्ट का हिस्सा नहीं बन पाए. दीज पीपल हैड हाई होप्स दैट ब्रिटिश वुड अशर इन एन एरा ऑफ मॉडर्नाइजेशन. ये ऐसे लोग थे जो इंग्लिश एजुकेशन पा रहे थे और उन्हें ऐसा लग रहा था कि जो ब्रिटिश हैं उन्होंने इंडिया पे आके एक तरीके से एहसान ही किया है, और वो इंडिया में एजुकेशन लेके आएंगे, मॉडर्नाइजेशन लेके आएंगे. तो ये जो एजुकेशन एजुकेटेड इंडियंस थे उनका ऐसा मानना था, इसलिए वो ब्रिटिश के अगेंस्ट कोई भी रिवोल्ट का हिस्सा नहीं बनते थे. मोस्ट इंडियन रूलर्स रिफ्यूज टू ज्वाइन एंड ऑफन गेव एक्टिव हेल्प टू द ब्रिटिश. मोस्टली जो इंडियन रूलर्स हैं दे रिफ्यूज टू ज्वाइन एंड ऑफन गेव एक्टिव हेल्प टू द ब्रिटिश. ये हमने देखा ऑलरेडी, सिंधिया को भी हमने देखा. रूलर्स हु डिड नॉट पार्टिसिपेट इंक्लूडेड सिंधिया ऑफ ग्वालियर. हमने देखा सिंधिया ने कैसे हेल्प नहीं किया तात्या टोपे और झांसी की रानी का, एंड होलकर जो हैं ऑफ इंदौर. ये जो सारे रूलर्स हैं, इन जो सारे रूलर्स की लिस्ट है, इन सब लोगों ने ब्रिटिश का साथ दिया, अपने लोगों का रिवोल्ट में साथ नहीं दिया, एंड देयरफॉर एक यूनाइटेड फ्रंट नहीं मिल पाया अगेंस्ट द ब्रिटिश, और रिवोल्ट जो है फेल हो जाता है, सप्रेस हो जाता है. इंडीड बाय वन एस्टिमेट नॉट मोर देन 1/4 ऑफ द टोटल एरिया एंड नॉट मोर देन 1/10 ऑफ द टोटल पॉपुलेशन वॉज अफेक्टेड. तो एक तरीके से एक एस्टिमेट है कि रिवोल्ट में जो 1/4 ऑफ द टोटल एरिया है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, बस एक 1/4 ही जो है इसका पार्ट बन पाया था रिवोल्ट का, और 1/10 जो पॉपुलेशन का है उसी वही जो है इस रिवोल्ट का हिस्सा बना था. फेलियर ऑफ रिवोल्ट की और बात कर लेते हैं. लैक ऑफ रिसोर्सेज एज कम्पेयर टू दोज ऑफ द ब्रिटिश. ब्रिटिश काफ़ी एक फ्लरिशिंग इकोनॉमी थी उस टाइम, काफ़ी उनके पास रिसोर्सेज थे. इंडियंस ऑलरेडी वीक थे, उनके पास ऐसे कोई रिसोर्सेज नहीं थे लड़ने के लिए, बैटल ग्राउंड पे वॉरफेयर के लिए उनके पास कोई ऐसे मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं थी, मॉडर्न वॉरफेयर टेक्निक नहीं थी, रिसोर्सेज नहीं थे. तो इसलिए जो है भी एक रीजन है कि जो ये रिवोल्ट है उसको सप्रेस कर दिया जाता है. इंडियन सोल्जर्स वे पुअरली इक्विप्ड मटेरियली, फाइटिंग जनरली विद सॉर्ड्स सॉर्ड्स और स्पीयर्स के साथ ये लड़ाई कर रहे थे, और जो ब्रिटिश हैं वो मॉडर्न गन्स और मस्केट्स के साथ लड़ाई कर रहे थे. तो ऑब्वियसली जो मॉडर्न टेक्निक्स थे वो ज़्यादा इफ़िशेंट थी, और जो पुराने टेक्निक्स थे उनके ऊपर वो ओवरकम कर गई थी. तो ये भी एक रीज़न था. यूरोपियन सोल्जर्स जो हैं वे इक्विप्ड विद द लेटेस्ट वेपन्स ऑफ वॉर लाइक एनफील्ड राइफल.
इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ केप्ट द कमांडर इन चीफ इन्फॉर्म अबाउट द मूवमेंट्स. तो इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ का भी वो यूज़ कर रहे थे, तो कम्युनिकेशन उनका बहुत फास्ट हो रहा था. जो भी मूवमेंट्स और स्ट्रैटेजी चल रही थी रिबेल्स के बीच में, तो उसका इन्फॉर्मेशन ऑफिशियल्स आपस में शेयर कर सकते थे. तो जो भी लीडर्स हैं, जो भी रिवोल्ट की स्ट्रैटेजी है वो उन तक पहुँच रही थी, लीडर्स के बारे में, उनके मूवमेंट्स के बारे में उनको रिपोर्ट्स पहुँच रही थी. तो कम्युनिकेशन की वजह से, इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ की वजह से कम्युनिकेशन काफ़ी ईजिली हो रहा था उनके बीच में, जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे उनके बीच. तो ये सारी चीजें जो है इंडियंस के बीच में लैकिंग थी. तो अगर आप कम्युनिकेशन भी अच्छा कर लेते हैं, अगर आपने बैटल ग्राउंड पे भी अच्छी वॉरफेयर टेक्निक्स भी, मिलिट्री टेक्नोलॉजी आपकी अच्छी है, तो ऑब्वियसली जो वॉर है आप जीत जाएंगे. सो यही हो रहा था. लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, सेंट्रल लीडरशिप भी नहीं थी हमारे पास. जो सेंट्रल लीडरशिप थी बहादुर शाह जफर की, वो वन ऑफ द वीकेस्ट लिंक थी, क्योंकि वो बहुत ही एजड थे, पावरलेस हो चुके थे अभी तक, और वो बहुत रिलक्टेंट भी थे इस रिवोल्ट का हिस्सा बनने के लिए, क्योंकि सिंस उनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी थी. तो ही वॉज हार्डली इंटरेस्टेड इन टेकिंग पार्ट ऑफ द रिवोल्ट. वो तो सबने जब सप्रेस करते हैं, उन्हें प्रेशराइज करते हैं कि आप मुगल रूलर हैं, अभी भी एम्परर हैं, आप इसका हिस्सा बनिए, फिर जाके वो बहुत रिलक्टेंटली अग्री करते हैं. लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन एंड अ सेंट्रल लीडरशिप, इसी को देखते हैं. रिवोल्ट जो है पुअरली ऑर्गेनाइज था, कोई भी कोऑर्डिनेशन नहीं था, सेंट्रल लीडरशिप नहीं था. अगर वहीं पे बहादुर शाह जफर जो है बहुत एक स्ट्रॉन्ग लीडर होते, तो जो सेंट्रल अथॉरिटी थी मुगल्स को जो माना गया, मुगल एम्परर को जो माना गया था, अगर वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती तो वो सबको अपने अंडर जो है रैली कर सकते थे, ऑर्गेनाइज कर सकते थे, और एक यूनाइटेड फ्रंट दे सकते थे. लेकिन सिंस जो नर्व सेंटर था बहादुर शाह जफर को एम्परर बनाने का, जो लीडर थे रिवोल्ट के, सिंबॉलिक हेड थे, वही वीक होते हैं, तो ऑब्वियसली बाकी के सारे लोगों को ऑर्गेनाइज करना और उन्हें मोबिलाइज करना अगेंस्ट द ब्रिटिश मुश्किल था. और जो प्रिंसिपल रिबेल लीडर्स थे, नाना साहेब, तात्या टोपे, कुंवर सिंह और लक्ष्मीबाई, दे वर नो मैच टू देयर ब्रिटिश ओपोनेंट्स. जनरलशिप में इन लोगों का जो है कोई मैच नहीं था. ब्रिटिश ओपोनेंट्स जो थे वो काफ़ी ट्रेंड थे, काफ़ी एफिशिएंट, ऑलरेडी वो दुनिया भर में लड़ाइयाँ कर चुके थे. हर जगह उनकी उनको भेजा जाता था लड़ाई करने के लिए. ब्रिटेन जो है हर जगह इंपीरियलिज्म में इन्वॉल्व करता था ऐसे लोगों को, तो उनके पास जो जनरलशिप थी वो काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व थी. और ये जो इंडिया के रूलर्स थे, एक्स रूलर्स, जिनको इन जिनके किंगडम्स को अनेक्स किया जाना था, तो वो लोग जो है इतने ज़्यादा जनरलशिप में इफेक्टिव नहीं रहते हैं जितने कि ब्रिटिश ओपोनेंट्स रहते हैं. ईस्ट इंडिया कंपनी वॉज फॉर्चुनेट इन हैविंग द सर्विसेज ऑफ मैन ऑफ एक्सेप्शनल एबिलिटीज. जो नाम है कुछ आप देख सकते हैं, जॉन निकल्सन है, जेम्स आउट्रैम है, हेनरी हैवलॉक है, और लॉरेंस ब्रदर्स हैं. सो दीज आर फ्यू नेम्स दैट यू कैन सी. Lack of a coherent ideology and political perspective. The mutineers lacked a clear understanding of the colonial rule and they did not have a forward looking program, a coherent ideology. एक forward looking कोई program नहीं था, कोई progressive program उनके पास, progressive aim objective नहीं था, कोई coherent ideology नहीं थी. For example, रानी झांसी जो थी वो अपने झांसी के लिए लड़ाई कर रही थी. नाना साहेब जो थे वो अपने पेशवा बनने के लिए लड़ाई कर रहे थे. बेगम हजरत महल जो है वो लखनऊ के लिए लड़ाई कर रही थी. कोई भी एक एक पर्टिकुलर कॉज के लिए लड़ाई नहीं कर रहा था. तो उनकी जो आइडियोलॉजी थी या एम या ऑब्जेक्टिव था, तो वो कहीं ना कहीं लैकिंग था, जिसकी वजह से एक कोहरेंट आइडियोलॉजी और पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव की कमी थी इस रिवोल्ट में. पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव और अ सोसाइटल अल्टरनेटिव. रिबेल्स रिप्रेजेंटेड डाइवर्स एलिमेंट्स विद डिफरिंग ग्रीवांसेस एंड कॉन्सेप्ट्स ऑफ करेंट पॉलिटिक्स. लैक ऑफ यूनिटी अमंग इंडियंस वॉज परहैप्स अनअवॉइडेबल एट दिस स्टेज ऑफ इंडियन हिस्ट्री. मॉडर्न वॉज येट अननोन इन इंडिया. In fact, the revolt of 1857 played an important role in bringing the Indians together and imparting to them the consciousness of belonging to one country. Good enough, anyone, everyone? Failure, हम देख रहे हैं, revolt को suppress कर दिया गया और हमने उसके reasons देखे. अब नेचर ऑफ द रिवोल्ट की बात कर लेते हैं. और हिस्टोरियंस जो हैं, स्कॉलर्स हैं, उनके बीच में नेचर ऑफ द रिवोल्ट को लेके, कि रिवोल्ट जो है उसका नेचर क्या था, वो कितने ज़्यादा लोगों में सक्सेसफुल हुआ था, थैंक यू प्राची, थैंक यू सो मच.
एंड येस योर पॉइंट इज करेक्ट, सब अपने अपने कॉज के लिए लड़ रहे थे. सो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था जिसके लिए ये जो रिवोल्ट है सक्सेसफुल नहीं हो पाता है. यू आर करेक्ट. आरसी मजूमदार जो हैं और एस एन सेन, दो जो हिस्टोरियंस स्कॉलर्स हैं, वो ये बोलते हैं कि ये ऑर्गेनाइज नेशनल रिवोल्ट नहीं था. तो हर हिस्टोरियन के बारे में हमें इसलिए जानना जरूरी है, दो ये मेंस ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नॉट फॉर प्रीलिम्स, बट एक बार हम इस पे एक नज़र डाल लेते हैं. नॉट एन ऑर्गेनाइज नेशनल रिवोल्ट, उसको ये एक नेशनल रिवोल्ट मानते ही नहीं है जो आरसी मजूमदार हैं, एस एन सेन हैं. आरसी मजूमदार का नेक्स्ट पॉइंट भी आप देख सकते हैं कि वो ना इसे फर्स्ट, ना एक नेशनल वॉर, और ना ही इसे वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस मानते हैं. ना ही नेशनल था, ना वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, ना फर्स्ट था. तो इसको तीन चीज़ों पे उन्होंने डिनाई किया था. उनका मानना था कि ऐसे जो रिवोल्ट्स थे उसके पहले भी हो चुके थे, इसलिए फर्स्ट नहीं था, नेशनल नहीं था क्योंकि पूरी इंडिया जो है उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रही थी, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं था क्योंकि लोग यहाँ पे इंडिपेंडेंस के लिए लड़ाई नहीं कर रहे थे, सब अपने अपने किंगडम्स के लिए लड़ाई कर रहे थे, सिपॉयज अपने रिलीजियस रीजन्स के लिए लड़ाई कर रहे थे, हर जो लीडर था यहाँ पे जो इन्वॉल्व हो रहा था वो अपने अपने कॉजेस के लिए, अपने अपने रीजन्स के लिए वो इन्वॉल्व हो रहा था. कोई भी ब्रिटिश से इंडिपेंडेंस के लिए नहीं लड़ रहा था, सब जो इंडियन इंडिपेंडेंस है उसके लिए, नेशनल इंडिपेंडेंस जो, उसके लिए नहीं लड़ाई हो रही थी. कोई झांसी की इंडिपेंडेंस के लिए लड़ रहा था, कोई झांसी को पाने के लिए लड़ रहा था, कोई पेशवाशिप अपनी पाने के लिए लड़ रहा था. तो इस वजह से जो है ये रिवोल्ट हुआ था, इसलिए ये नेशनल वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बिल्कुल भी नहीं है. आरसी मजूमदार बिल्कुल ही रिफ्यूट करते हैं इसको, और एस एन सेन भी इसको अग्री करते हैं कि ये नेशनल इसको नहीं बोला जा सकता है क्योंकि उस टाइम नेशनलिज्म का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था. वीरी सावरकर जो हैं वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इसको बोलते हैं, वो अग्री करते हैं कि ये एक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था. एरिक स्टोक्स जो हैं वो बोलते हैं कि ये एलिटिस्ट इन कैरेक्टर था, जो रिवोल्ट था इट वाज एलिटिस्ट इन कैरेक्टर, और इसलिए ये एलिट लोग ही इसका पार्ट थे और बाकी जो लोग थे, जो कॉमन लोग थे, वो इसका पार्ट नहीं थे. लॉरेंस और सीले बोलते हैं कि ये सिर्फ एक सिपॉय म्यूटिनी था, सोल्जर्स का कुछ डिस्कंटेंट था, सोल्जर्स ही सिर्फ इसमें इन्वॉल्व थे, छोटी मोटी जो आर्मी में म्यूटिनी होती रहती है बस ये वही थी, और एक कोई भी ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस या फिर कोई नेशनल रिबेलियन नहीं था. टी आर होम्स जो हैं वो बोलते हैं कि एक सिविलाइजेशन और बारबेरिज्म के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट था. तो मैंने आपको जब एक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, जब मैंने आपको व्हाइट मैंस बर्डन बताया था, इफ़ यू रिमेम्बर दैट कॉन्सेप्ट, मैंने बताया था कि वो लोग हमें जो इंडियंस हैं उनको बारबेरिक समझते थे और खुद को वो सिविलाइज्ड समझते थे. वो ऐसा मानते थे कि जो इंडियंस हैं उनके पास कोई भी सिविक सेंस नहीं है, और जो बारबेरिक लोग होते हैं जिन्हें कोई कल्चर नहीं होता है, कोई सिविक सेंस नहीं होते, कोई सिविलाइजेशन नहीं होता है उनका, उनको बारबेरिक बोलते हैं. तो ऐसा उनका मानना था कि जो इंडियंस थे वो बारबेरिक ही थे, और बस उनको सिविलाइजेशन सिखाने के चक्कर में ही ऐसा एक कॉन्फ्लिक्ट हो गया था, और ये ऐसा ये उसको इस तरीके से समझते हैं जो टी आर होम्स है. जेम्स आउट्रैम जो हैं एक मोहम्मडन कॉन्स्पिरेसी समझते हैं, मेकिंग कैपिटल ऑफ हिंदू ग्रीवांसेस, इसको ये इस रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं. परसिवल स्पेयर जो हैं ये थ्री फेजेस ऑफ द रिवोल्ट के बारे में बात करते हैं. तो इस तरीके से अलग अलग जो हैं रूलर्स, अलग अलग जो हिस्टोरियंस हैं, अलग अलग जो स्कॉलर्स हैं, वो अलग अलग थ्योरी देते हैं या फिर अलग अलग तरीके से रिवोल्ट को डिफाइन करते हैं. तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, दो इट्स इम्पोर्टेंट फ्रॉम मेंस पॉइंट ऑफ व्यू. कंक्लूजन जो है इसका हमें क्या याद रखना है, सिंस ये तो डिबेट हमने पढ़ ली कि बहुत सारे लोग कुछ ये बोल रहे हैं कुछ ये बोल रहे हैं, तो हमें समझना क्या है कि ये क्वाइट फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस तो नहीं था, लेकिन डेफिनेटली इसने सीड्स ऑफ नेशनलिज्म सो किया था, एंड क्वेस्ट फ्रॉम फ्रीडम फ्रॉम द एलियन रूल, दो तो इसका अचीवमेंट डेफिनेटली कहा जा सकता है कि एक तरीके से ये लोगों को यूनाइट करने में, इंडियंस को यूनाइट करने में हेल्प कर रहा था, और लोगों में कहीं ना कहीं ये जागरूकता ला रहा था कि उनको अब फ्रीडम चाहिए फ्रॉम द एलियन रूल, जो हमारे लोग हैं वही हम पे रूल करें, जो बाहर के लोग आए हैं वो हम पे रूल ना करें, इस चीज़ की डेफिनेटली रियलाइजेशन उनको करवा रहा था ये जो रिवोल्ट था. अब कॉन्सिक्वेंसेस देख लेते हैं, व्हाट हैपेंस आफ्टर द रिवोल्ट इज सप्रेस्ड, रिवोल्ट के सप्रेशन के बाद क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, लेट्स सी. रिवोल्ट ऑफ 1857 मार्क्स अ टर्निंग पॉइंट इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, इट लेड टू फार रीचिंग चेंजेस इन द सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड पॉलिसीज ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट. इवन बिफोर द रिवोल्ट कुड बी सप्रेस्ड फुली, ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है अगस्त 2, 1858 में एक
एक्ट पास करती है फॉर बेटर गवर्नमेंट इन इंडिया. जो एक्ट है डिक्लेयर करता है क्वीन विक्टोरिया को एज अ सॉवरिन ऑफ ब्रिटिश इंडिया एंड प्रोवाइडेड फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ अ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया. एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अपॉइंट किया जाता है और क्वीन विक्टोरिया को यहाँ का सॉवरिन डिक्लेयर किया जाता है. डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द कंट्री की वो क्राउन को सौंप दी जाती है. क्वीन विक्टोरिया के अंडर जो रूल है उसको सौंप दी जाती है और कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो रूल था उसको एबॉलिश किया जाता है. तो दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट चेंजेस. जो अथॉरिटी का चेंज हो रहा है, ट्रांसफर ऑफ पावर हो रहा है फ्रॉम द ब्रिटिश क्राउन टू द कंपनीज रूल फ्रॉम द कंपनीज रूल टू द ब्रिटिश क्राउन. तो ये जो मेजर चेंज मेजर ओवरहॉल हो रहा है पावर का ये इंपॉर्टेंट है. Assumption जो है of the government of India by the sovereign of Great Britain was announced by Lord Canning at the Darbar at Allahabad in Queen's Proclamation issued on 1858. जो assumption है of the government of India, ये जो Great Britain ये announcement जो कर रही है वो Lord Canning एक दरबार held किया जाता है अलाहाबाद में in the Queen's Proclamation. उस पर ये याद रखिएगा ये term Queen's Proclamation जो है. It was by this proclamation that the गवर्नर जनरल एक्वायर्ड द एडिशनल टाइटल ऑफ वाइस रॉय. वाइस रॉय एक अलग टाइटल बन के आया है यहाँ पे. गवर्नर जनरल को अब इस नाम से भी बुलाया जाने लगा. मेनी ऑफ द प्रोमिसज मेड इन द प्रोक्लेमेशन अपियर टू बी ऑफ अ पॉजिटिव नेचर टू द इंडियन. कुछ ऐसे प्रोक्लेमेशन आए जो कि ऐसा अपियर हो रहा था कि कुछ पॉजिटिव चेंजेस लाएंगे. क्वीन प्रोक्लेमेशन के अकॉर्डिंग एरा ऑफ एनेक्सेशन एंड एक्सपेंशन हैड एंडेड और ब्रिटिश प्रॉमिस टू रिस्पेक्ट द डिग्निटी ऑफ एंड राइट्स ऑफ द नेटिव प्रिंसेस. तो प्रोक्लेमेशन में ये प्रॉमिस किया गया कि जो एनेक्स किया जा रहा था अलग अलग किंगडम्स को वो नहीं किया जाएगा और जो ब्रिटिश हैं वो नेटिव प्रिंसेस को की राइट्स को रिस्पेक्ट करेंगे, उनकी डिग्निटी को रेस्पेक्ट करेंगे और उनके किंगडम्स को अनेक्स करने की जो उनकी अभी तक एक प्रोग्राम चल रहा था, प्रोसेस चल रहा था, पॉलिसी चल रही थी, उसको ख़त्म करना है, ऐसा उन्होंने बोला है अपने क्वींस प्रोक्लेमेशन में. इंडियन स्टेट्स वेर हेंसफोर्थ टू रिकग्नाइज द पैरामाउंसी ऑफ द ब्रिटिश क्राउन एंड वेर टू बी ट्रीटेड एज पार्ट्स ऑफ अ सिंगल चार्ज. जो इंडियन स्टेट्स हैं वो पैरामाउंट पावर ऑफ या फिर जो ब्रिटिश क्राउन है उसकी सॉवरेंटी को एक्सेप्ट करेंगे और ये पार्ट समझे जाएंगे. जो नेटिव प्रिंसेस हैं वो भी जो एक सुप्रीम अथॉरिटी ब्रिटिश क्राउन की क्वीन विक्टोरिया के अंडर में जो थी उसी का एक पार्ट समझे जाएंगे. द पीपल ऑफ इंडिया वे प्रोमिस्ड फ्रीडम फ्रॉम रिलीजन विदाउट इंटरफेरेंस फ्रॉम द ब्रिटिश ऑफिशियल्स. ऐसा भी बोला गया कि जो रिलीजन में डिस्टर्बेंस हो रही थी, इंटरफेरेंस हो रही थी, वो अब नहीं होगी. प्रोक्लेमेशन में ये भी प्रॉमिस किया जाता है कि इक्वल और इम्पार्शियल प्रोटेक्शन होगा अंडर लॉ टू ऑल इंडियंस बिसाइड्स इक्वल अपॉर्चुनिटीज इन गवर्नमेंट सर्विसेज इरेस्पेक्टिव ऑफ रेस और क्रीड. इट वाज आल्सो प्रॉमिस दैट ओल्ड इंडियन राइट्स कस्टम्स एंड प्रैक्टिसेस वुड बी गिवन ड्यू रिगार्ड वाइल फ्रेमिंग. तो इस तरीके से देख रहे हैं आप कि जितने भी चीज़ों के लेकर डिसकंटेंट था तो कहीं ना कहीं क्वीन की तरफ से, क्वीन प्रोक्लेमेशन की तरफ से ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने ये पेसिफाई करने की कोशिश की कि अब जो है ये जितनी भी प्रॉब्लम्स थी वो कंपनी रूल की वजह से थी और अब जो रूल है वो ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया है. तो इसलिए अब रूल जो होगा वो बेटर होगा, एक्सप्लॉयटेशन कम होगा, ऐसा उन्होंने दिखाने की कोशिश की क्वींस प्रोक्लेमेशन में. लेकिन ऐसा होता नहीं है, वो हम आगे देखेंगे. 1858 के बाद जब हम देखेंगे तो हम देखेंगे कि ऐसा बिल्कुल नहीं होता है और क्वींस प्रोक्लेमेशन के बाद इनफैक्ट चीज़ें और वर्सन होते जा रही हैं और वर्सन होते जाएंगी विद टाइम. चीज़ें और ज़्यादा डिसकंटेंट और ज़्यादा बढ़ता जाएगा और एक्सप्लॉयटेटिव जो पॉलिसीज थी वो नहीं रुकेंगी. भले ही नाम बदल गया हो, ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल से क्वीन विक्टोरिया का रूल आ गया हो या क्राउन का रूल आ गया हो, लेकिन जो एक्सप्लॉयटेशन है इंडियंस का वो अभी भी ख़त्म नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे भी यूरोपियंस ब्रिटिश ही रूल कर रहे थे, यहाँ पे भी ब्रिटिश ही रूल करेंगे और उनमें जो रेशियल सुपीरियोरिटी का एक कॉन्सेप्ट है, खुद को सुपीरियर समझने की चीज़, वो यहाँ पे कोई अंतर नहीं आता है. दोनों जगह पे सुपीरियर रेस ही खुद को जो समझ रहे हैं वैसे ही लोग रूल कर रहे हैं. The army which was at the forefront of outbreak was thoroughly reorganized and British military policy came to be dominated by the idea of division and counterpoise.
ब्रिटिश को नो लॉन्गर डिपेंड ऑन इंडियन लॉयल्टी, सो द नंबर ऑफ इंडियन सोल्जर्स वॉज, तो आर्मी में देख रहे हैं आप, आर्मी में बहुत तरीके के रिफॉर्म्स होते हैं क्योंकि शुरुआत वहीं से हुई थी, म्यूटनी जो हुई थी, सोल्जर्स ही सबसे पहले एनफील्ड राइफल को, जो ग्रीज कार्ट्रिजेस वाला जो इवेंट था, सोल्जर्स ही शुरुआत करते हैं वहाँ पे, तो इसलिए आर्मी में वो चीज़ जो डिसकंटेंट था उसको पेसिफाई करना जरूरी था और उसको अंडर कंट्रोल रखना जरूरी था, तो इसलिए भी आर्मी में बहुत सारे चेंजेस किए जाते हैं। नंबर ऑफ इंडियन सोल्जर्स जो है रिड्यूस किया जाता है एज कम्पेयर टू द नंबर ऑफ यूरोपियन सोल्जर्स, नंबर ऑफ यूरोपियन सोल्जर्स को इंक्रीज किया जाता है और इंडियन सोल्जर्स को कम किया जाता है, तो रेशियो जो है इंडियन सोल्जर्स का टू यूरोपियन सोल्जर्स ये काफ़ी बदलने की कोशिश की जाती है आफ्टर द 1857 रिवोल्ट इज सप्रेस्ड। कॉन्सेप्ट ऑफ डिवाइड एंड रूल वाज अडॉप्टेड विद सेपरेट यूनिट्स बीइंग क्रिएटेड, अलग अलग यूनिट्स क्रिएट किए, उन्होंने देखा कि सोल्जर्स के बीच में यूनिटी थी अगेंस्ट द ब्रिटिश, इसलिए वो लोग सारे सिपॉयज या सोल्जर्स मिलके लड़ पाते हैं, तो उन्होंने क्या शुरू किया कि जो आर्मी में यूनिट्स हैं उन्होंने अलग अलग कास्ट और कम्युनिटी या फिर रीजन के नाम पे बनाने शुरुआत कर दी, तो इससे क्या होता है कि अलग अलग कास्ट के नाम पे अगर आप ग्रुप्स बनाएंगे तो उनमें आपस में एनिमोसिटी रहेगी, अगर अगर कम्युनिटी या रीजन के अकॉर्डिंग बनाएंगे तो आपस में ही सोल्जर्स के बीच में जो है प्रॉब्लम्स रहेंगी और वो यूनाइटेड एक फ्रंट जो है नहीं दे पाएंगे, जैसे सोल्जर्स ने एक यूनाइटेड फ्रंट दिया अगेंस्ट द ब्रिटिश ऑफिशियल्स, तो ये चीज़ को रोकने के लिए उन्होंने अलग अलग यूनिट्स बनाए आर्मी में, रिक्रूट्स जो थे वे टू बी ड्रॉन फ्रॉम द मार्शल रेसेस, ऐसा वो मार्शल रेस समझते थे कुछ रेसेस को, पंजाब नेपाल नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर, यहाँ के लोगों को वो समझते थे कि वो ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, मार्शल होते हैं वो लोग, तो उन लोगों को आर्मी में इन्वॉल्व करने से ज़्यादा ब्रिटिश आर्मी को इम्प्रूव किया जा सकता है, ब्रिटिश इंडियन आर्मी को इम्प्रूव किया जा सकता है, और ये लॉयल भी थे ब्रिटिश को ड्यूरिंग द रिवोल्ट, तो इसलिए भी उन्हें एक तरीके से रिवॉर्ड मिलता है। एफर्ट वॉज मेड टू कीप द आर्मी अवे फ्रॉम आर्मी और सिविल सिविलियन जो पॉपुलेशन था उसको अलग अलग रखने की कोशिश की जाती है, ताकि जो आर्मी का जो सिपॉय म्यूटिनी हमने देखा कि जो सिपॉय म्यूटिनी थी वो कहीं ना कहीं सिविलियंस भी उसको ज्वाइन कर लेते हैं, तो आर्मी और सिविलियंस को अलग रखने की कोशिश की जाने लगी, जितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सके सॉल्व उसकी वजह से ये कोशिश की जाने लगी, तो इसलिए ये रिवोल्ट ऑफ 1857 था। हमने देखा कि 1857 में उसका राइज कैसे हुआ, कैसे शुरुआत हुई, क्या लॉन्ग टर्म कॉजेस थे, क्या इमीडिएट कॉजेस थे, लीडर्स कौन कौन थे, ये सब हमने देखा, कैसे सप्रेशन हुआ, फेलियर के क्या क्या रीजंस थे, नेचर ऑफ द रिवोल्ट क्या क्या था, क्या क्या अलग हिस्टोरियंस ने अलग अलग नामों से इसी रिवोल्ट को बुलाया है वो हमने देखा, और बाद में उसकी वजह से कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या हुए आफ्टर वर्ड्स, जो आफ्टर द रिवोल्ट इज सप्रेस उसके बाद क्या होता है ये हम देख चुके हैं। सो फार सो गुड एवरीवन। सो रिवोल्ट ऑफ 1857 एंड उससे पहले हमने डिसकंटेंट देखा था, सिविल रिबेलियंस, ट्राइबल रिवोल्ट और पेजेंट अपराइजिंग्स, उस फॉर्म में भी हमने एक टॉपिक किया था, उसके बाद हमने रिवोल्ट किया, दोनों ही डिसकंटेंट का एक हिस्सा थे, तो उसमें किसी को कोई दिक्कत है, एनी डाउट्स और एनी फीडबैक दैट यू वुड लाइक टू गिव लेट मी नो, क्योंकि नाउ वी आर स्टार्टिंग, नाउ वी आर बिगनिंग विद अ न्यू टॉपिक एंड दैट इज सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स। आज हम इसका एक इंट्रोडक्शन देख लेते हैं थोड़ा सा। नो डाउट्स इन 1857 आई होप। ओके सो वी आर बिगनिंग विथ अ न्यू टॉपिक टुडे, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स। अब व्हाट डू वी मीन बाय द सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स, इसका मतलब क्या है, कैन एनीवन एक्सप्लेन व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स। सोशो एंड रिलीजियस, सो दिस कंसिस्ट ऑफ टू टर्म्स, सोसाइटी और गुड प्राची, दैट मीन्स यू हैव अंडरस्टूड। सोशो रिलीजियस रिफॉर्म्स हम दो वर्ड से ले रहे हैं, एक सोसाइटी की प्रॉब्लम्स, एक रिलीजन की प्रॉब्लम, दो वर्ड्स दिख रहे हैं आपको, सोसाइटी और रिलीजन, सोशो एंड रिलीजियस। रिफॉर्म से आप क्या समझते हैं,
कि कुछ इसमें मॉडिफिकेशन हुआ होगा, रीफॉर्म। फॉर्म से क्या समझते हैं आप? कोई चीज बन रही है, रीफॉर्म मतलब कोई चीज दोबारा बन रही है। गॉट इट? तो हर वर्ड का मतलब समझने की कोशिश कीजिए, टॉपिक अब आपको वहीं से समझ आ जाएगा। सोसाइटी और रिलीजन को रीफॉर्म किया जा रहा है और इसके लिए कुछ मूवमेंट्स हो रहे हैं, कुछ तौर तरीके अपनाए जा रहे हैं, कुछ मेजर ओवरहॉल हो रहा है। गॉट इट? तो समझ में आ गई आपको कि क्या बात हो रही है, क्या टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट से। सोसाइटी और रिलीजन में, उस टाइम की जो सोसाइटी और रिलीजन थी उसमें काफी प्रॉब्लम्स थे, काफी इश्यूज लोगों ने धीरे धीरे रियलाइज करना शुरू किया। जब लोग एजुकेशन पाने लगते हैं, जब लोग पढ़ने लिखने लगते हैं, ब्रिटिश एजुकेशन भी कई लोगों को मिलने लगता है, लोग ब्रिटेन भी जाके आते हैं, अब फॉरेन ट्रैवल भी करने लगे हैं लोग, तो इस तरीके से स्पेशली बंगाल में हम देखते हैं कि एक इंटेलेक्चुअल क्लास का इमर्जेंस होता है जो कि एजुकेटेड क्लास है। तो वो लोग कहीं ना कहीं ये रियलाइज करते हैं, दो वो सेंटर पॉइंट था, बट ये ऑल ओवर द कंट्री एक तरीके से हो रहा था, लेकिन सेंटर पॉइंट जो इसका था बंगाल था। बंगाल में काफी ऐसे इंटेलेक्चुअल्स उभर के आते हैं जो कि ऐसा मानते हैं कि इंडियन सोसाइटी में और इंडियन रिलीजन में, रिलीजन जो भी रिलीजन्स थे उस टाइम पे, उन सब में कुछ ना कुछ दिक्कतें हैं, कुछ प्रॉब्लम है, कहीं ना कहीं जो रिलीजन और सोसाइटी है इंडिया की वो स्टैगनेंट होके रह गई है और उसमें मेजर रिफॉर्म की जरूरत है। ठीक है, जैसे विमेन की बात करें तो विमेन काफी सप्रेस थी उस टाइम पे, पर्दा सिस्टम से लेके उन्हें कोई एजुकेशन नहीं देता था, उन्हें सिर्फ वाइफ्स, डॉटर्स या डॉटर इन लॉ ये बन के रहने का एक्सपेक्ट किया जाता था, उन्हें सती जो है वो होता था, विडो चाइल्ड मैरिज होता था, और विडो रिमैरिज जो है वो अलाउड नहीं था। तो इस तरीके की जो चीजें थी, और मोस्टली कि उनको एजुकेशन अलाउड नहीं था, ये सारे तो सोशल इवेंट्स थे ही, लेकिन उसके साथ साथ काफी जो है विमेन को सप्रेस करके रखा जाता था उस टाइम पे, उन्हें कोई लिबर्टी नहीं थी कि वो अपनी लाइफ अपने अकॉर्डिंग जी सके। तो फॉर एग्जाम्पल ये एक प्रॉब्लम हो गई विमेन, और एक जेंडर एंड कास्ट जो दो चीज हम देखेंगे इसमें मेजरली हमें देखना है कि विमेन के अपलिफ्टमेंट के लिए क्या क्या फिर रिफॉर्म्स हुए, विमेन की क्या हालत थी हम आप देख चुके हैं यहाँ पे, बहुत सारे इविल्स थे, बहुत सारे उनको सप्रेशंस थे उनके साथ। अब कास्ट जो है, कास्ट सिस्टम हमेशा से एक इंडियन सोसाइटी का इविल माना जाता है। क्यों? क्योंकि हमेशा से यहाँ पे एक हायरार्की रही है, अपर कास्ट, लोअर कास्ट, वर्ना सिस्टम जो भी है, उसकी वजह से जो लोअर रंग्स हैं इस लैडर में उनको हमेशा सप्रेस किया गया है, उनको हमेशा इन्फीरियर समझा गया है। तो इस वजह से काफ़ी जो दिक्कतें होती थी, और इसका कोई लॉजिकल रीज़न है नहीं, फॉर एग्जाम्पल कास्ट सिस्टम का। हाँ, ये इसकी शुरुआत हुई थी कि कुछ लोगों का ऑक्यूपेशन कुछ था तो उन्हें उस एक कम्युनिटी में बांटा गया था, लेकिन अगर आप उस हायरार्की में उसको स्टैंड करवा देंगे, यहाँ पे खड़ा कर देंगे उसको उस हायरार्की में, तो इस हायरार्की का कोई जो बेसिस है वो नहीं है कि कोई भी ऑक्यूपेशन एक दूसरे से बड़ा या छोटा नहीं होता है। लेकिन अगर आप कुछ लोगों को किसी ऑक्यूपेशन को यहाँ पे डाल देंगे और कुछ ऑक्यूपेशन को हायरार्की में ऊपर रखेंगे, इनको रेस्पेक्टफुल नज़रों से देखेंगे, इनको डिसरेस्पेक्टफुल नज़रों से देखेंगे, तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं आपको समझ में आएंगी कि ये जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं अनफेयर थी, अनजस्ट थी। जो ब्राह्मण्स थे वो रेस्पेक्टफुल थे, और जो इन्फीरियर क्लास थे, जो इन्फीरियर कास्ट थे, उनको बहुत ही, उनको अनटचेबल समझा जाता था, उनको गांव में, मेजर जो गांव या शहर थे उसमें एंट्री नहीं दी जाती थी, जो उनके पब्लिक प्लेसेस हैं उनको कहीं पे उन्हें अलाउ नहीं किया जाता था। जो पब्लिक वेल्स थे, पब्लिक टेम्पल्स थे, वहाँ पे पब्लिक प्लेसेस ऑफ वर्शिप जो थी वहाँ पे उन्हें कहीं भी अलाउ नहीं किया जाता था। तो ये सारी जो चीज़ें थी वो कहीं ना कहीं कास्ट को लेके एक मेजर प्रॉब्लम थी इंडियन सोसाइटी में। तो इसको लेके भी रिफॉर्म करने की कोशिश होती है। तो जेंडर और कास्ट दो चीज़ों के अराउंड जो है एक सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट होता है। रिलीजन में बहुत सारे रिचुअल्स, बहुत सारी ऐसे रिलीजियस प्रथाएं थी, रिचुअल्स थे, सैक्रिफाइसेस थे, बहुत सारी चीजें, प्रीस्टली क्लास को एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल देना, या जो भी इस तरीके से रिलीजन से जुड़ी हुई चीजें थी, तो इसको कहीं ना कहीं जो है बहुत ही रिग्रेसिव समझा जाने लगा जब ये एजुकेटेड क्लास जो है उभर के आता है, और वो फिर इन सब चीज़ों में रिफॉर्म चाहते हैं, इन सब चीज़ों को बदलने की कोशिश करते हैं। तो ये एक चीज़ है, इसी को हम पढ़ेंगे सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स के अंडर। ठीक है,
सो दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू स्टडी. क्या फैक्टर्स थे? फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देख लेते हैं कि फैक्टर्स क्या थे फॉर द राइज ऑफ रिफॉर्म मूवमेंट्स. क्या क्या फैक्टर्स जो हैं इस रिफॉर्म मूवमेंट्स को लेके आते हैं, क्यों अचानक से ये जो रिफॉर्म मूवमेंट्स है वो ऐसे सामने आता है. रिफॉर्म मूवमेंट्स जो हैं वो अचानक से ऐसे सडनली, क्योंकि ये कोई 2-3 दिन का प्रोसेस नहीं है लेकिन एक लॉन्ग टर्म प्रोसीजर है, जहाँ पे कुछ हम देखेंगे इंटेलेक्चुअल क्लास, जैसे राजा राम मोहन रॉय, देखा आपने, फादर ऑफ इंडियन रेनेसां बोला जाता है उनको, रिफॉर्म मूवमेंट्स का मेजर फिगर रहे ये हमेशा. बहुत इंटेलेक्चुअल, बहुत प्रोग्रेसिव पर्सन थे ये राजा राम मोहन रॉय जो है, वेरी रिमार्केबल पर्सन. अगर आप उनके बारे में पढ़ेंगे तो ये देखिएगा कि अगर आप इनके बारे में, राजा राम मोहन रॉय के बारे में पढ़ेंगे तो आप उनके बारे में इतनी प्रोग्रेसिव चीज़ें देखेंगे कि उस टाइम पे 1800s में, जब उस टाइम पे इतनी ज़्यादा सोसाइटी जो है रिग्रेसिव थी, उस टाइम पे उनके जब थॉट्स आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा कि कितने प्रोग्रेसिव थे वो अपने टाइम के अकॉर्डिंग, और वो डिज़र्व करते हैं जो भी उनको रिकग्निशन मिली है इंडियन सोसाइटी में. तो इसलिए ये रिफॉर्म मूवमेंट्स जो हैं ये हम देखते हैं इसमें कौन कौन से मेजर फिगर्स थे, क्या फैक्टर्स थे फॉर द राइज, क्यों सडनली ये जो रिफॉर्म मूवमेंट्स की जरूरत समझे जाने लगी, और क्यों ये रिफॉर्म मूवमेंट्स उभर के आते हैं. इम्पैक्ट ऑफ ब्रिटिश रूल एक मेजर रीजन रहा. प्रेजेंस ऑफ अ कॉलोनियल गवर्नमेंट ऑन इंडियन सॉइल प्लेड अ कॉम्प्लेक्स येट डिसिसिव रोल इन दिस क्रूशियल फेज ऑफ मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री. ये प्रेजेंस जो था एक कॉलोनियल गवर्नमेंट का इंडियन सॉइल पे, दैट प्लेड अ कॉम्प्लेक्स येट डिसिसिव रोल. जो कॉलोनियल गवर्नमेंट यहाँ पे आया अपने साथ बहुत सारे मल्टी फसेटेड, मैंने आपको हमेशा बोला है आपको चीज़ें एनालाइज करनी आनी चाहिए. जो कॉलोनियल गवर्नमेंट है वो यहाँ पे सिर्फ इकोनॉमिक और पॉलिटिकल गेन्स के लिए नहीं था, ऑब्वियसली उनका एम यही था, लेकिन कहीं ना कहीं वो कल्चरली भी खुद को सुपीरियर समझ रहा था. तो कल्चरली भी जो कॉलोनियल गवर्नमेंट है या ब्रिटिश गवर्नमेंट है यहाँ पे, उसका इम्पैक्ट इंडियन सोसाइटी पे हमें देखने को मिलता है. तो कल्चरली भी या इंडियन सोसाइटी के ऊपर जो उनके सोशल वैल्यूज़ या फिर कल्चरल उनके जो वैल्यूज़ हैं, उनका भी इफेक्ट यहाँ पे सोसाइटी में देखने को मिलता है हमें. तो प्रेजेंस ऑफ कॉलोनियल गवर्नमेंट भी एक मेजर फैक्टर है कि ये रिफॉर्म मूवमेंट्स जो हैं वो राइज पे हैं. इम्पैक्ट ब्रिटिश रूल का इंडियन सोसाइटी और कल्चर पे वाइडली डिफरेंट था. जो इंडिया, हम मैंने आपको हमेशा बताया कि बहुत सारे फॉरेन इन्वेडर्स आए इंडिया में, लेकिन उनमें से सब इंडिया में घुल मिल के रह गए, इंडिया को अपना मुल्क मानने लगे, हिंदुस्तान को अपना मुल्क मानने लगे. लेकिन ब्रिटिश के साथ हमेशा से प्रॉब्लम ये रही कि वो एक दूसरे कंट्री के साथ अपनी जो लॉयल्टी है वो कनेक्ट करते थे. जो इंग्लिश हैं वो हमेशा ग्रेट ब्रिटेन को ही अपनी लॉयल्टी देते थे, ग्रेट ब्रिटेन को ही अपनी कंट्री समझते थे, मदरलैंड समझते थे, और इंडियंस को सिर्फ एक सब्जेक्ट समझते थे. तो इम्पैक्ट जो था ब्रिटिश रूल का ऑन इंडियन सोसाइटी और कल्चर पे, उसका भी एक मेजर रीजन यही था. मोस्ट ऑफ द अर्लियर इन्वेडर्स जो इंडिया में आए थे सेटल विद इन दिस फ्रंटियर्स, वेयर दे ईदर ऑब्जर्व बाय द सुपीरियर कल्चर और इंटरैक्टेड पॉजिटिवली, या फिर वो इसके पार्ट बन के रह जाते हैं हिंदुस्तान के. लेकिन ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट यहाँ पे बहुत डिफरेंट था, वो कभी भी इंडिया को अपना घर, अपना मुल्क नहीं मानते हैं, हमेशा इंडिया को एक इंफीरियर प्लेस मानते हैं. इट केम एट अ टाइम व्हेन इंडिया, इन कॉन्ट्रास्ट टू इनलाइटेंड यूरोप ऑफ द 18th सेंचुरी, अफेक्टेड इन एवरी एस्पेक्ट बाय साइंस एंड साइंटिफिक आउटलुक, प्रेजेंटेड अ पिक्चर ऑफ स्टैगनेंट सिविलाइजेशन, स्टैटिक डेकेडेंट सोसाइटी. तो यहाँ पे मतलब क्या है कि उस टाइम यूरोप में एक एनलाइटनमेंट मूवमेंट हो रहा था, मैंने आपको बताया था इसके बारे में, रेनेसां जो है वो मूवमेंट हो रहा था. तो उसमें जो है अलग अलग इंटेलेक्चुअल्स, वर्ल्ड हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा एनलाइटनमेंट मूवमेंट जो था, अलग अलग इंटेलेक्चुअल्स आते हैं, अलग अलग प्रोग्रेसिव आइडियाज़ वहाँ पे उभर के आते हैं. लेकिन इंडिया में ऐसा कोई मूवमेंट नहीं होता है, और इसलिए इंडिया को कहीं ना कहीं उस टाइम पे ऐसा समझा जाता है कि वो सिविलाइज नहीं है, एक स्टैगनेंट सोसाइटी है, स्टैटिक डेकेडेंट सोसाइटी है, और वहाँ पे कोई भी एक मेजर रिफॉर्म मूवमेंट की ज़रूरत कहीं ना कहीं समझी जाने लगी. क्योंकि जो सिविलाइजेशन है वहाँ पे, रेनेसां हुआ है वहाँ पे, एनलाइटनमेंट हुआ है जो यूरोप है, या जो ब्रिटिश जो यूरोप का पार्ट है, तो वहाँ पे हमने देखा कि
इस तरीके के जो मूवमेंट्स होते हैं, तो इसलिए उन्हें कहीं ना कहीं लगता है कि हम ज्यादा सुपीरियर है, हमारा सिविलाइजेशन ज्यादा सुपीरियर है। लेकिन धीरे धीरे ऐसी कुछ चीजें होती हैं कि उन्हें ऐसा जो भ्रम है उनका टूटता है, मिथ जो टूटता है। लेकिन उस टाइम पे सिंस एनलाइटनमेंट मूवमेंट अभी अभी हुआ है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि उनकी जो सोसाइटी है, सिविलाइजेशन है, सुपीरियर है। Yes, he was given a title by the Raj. Yes, the title of Raja was given to him. His name was not actually that good, Prachi. तो सोशल कंडीशंस की हम बात कर लेते हैं। रिलीजियस एंड सोशल इल्स भी एक फैक्टर रहे कि ये जो रिफॉर्म मूवमेंट्स हैं वो उसमें सोशल और रिलीजियस, जो हमने देखा कि कुछ प्रॉब्लम सोसाइटी और रिलीजन में रही होगी, जिसकी वजह से रिफॉर्म की ज़रूरत समझी जाने लगी। इंडियन सोसाइटी इन द 19th सेंचुरी वॉज कॉट इन अ विशियस वेब क्रिएटेड बाई रिलीजियस सुपरस्टिशंस एंड सोशल ऑब्स्क्यूरिटिज्म। तो ये हमने देखा कि रिलीजियस सुपरस्टिशंस काफ़ी बढ़ गई थी, तब तक ऑब्स्क्योर हो चुकी थी जो सोसाइटी थी, काफ़ी ज़्यादा ऑब्स्क्योर क्लोज हो चुकी थी तब तक। हिंदुइज्म हैड बिकम स्टीप्ड इन मैजिक सुपरस्टिशन, इन तरीके की चीज़ों में बिलीव किया जाने लगा था। प्रीस्ट जो है उनको काफ़ी एक डोमिनेंट रोल मिल चुका था सोसाइटी में। अनहेल्दी इन्फ्लुएंस वो कर रहे थे माइंड्स ऑफ द पीपल। आइडोलेट्री एंड पॉलीथीज्म प्ले इट हेल्प टू रीइन्फोर्स देयर पोजिशन एंड द मोनोपोली ऑफ स्क्रिप्चुअल नॉलेज। जो वेदास हैं या जो स्क्रिप्चर्स हैं हिंदू सोसाइटी में, वो कुछ ही सेक्शन ऑफ लोग पढ़ सकते हैं, एज यू नो। अब ऑब्वियसली काफ़ी चेंजेस आए हैं, लेकिन उस टाइम पे ऐसा था कि जो भी स्क्रिप्चर्स हैं वो कुछ ही जो अपर कास्ट के लोग हैं वही पढ़ सकते हैं। तो ये चेंजेस बाद में आए, लेकिन उस टाइम पे यही दिक्कत थी। इम्पार्टेड अ डिसेप्टिव कैरेक्टर टू ऑल द रिलीजियस सिस्टम। तो सिंस एक ही सेक्शन ऑफ द सोसाइटी उसको पढ़ रहा था, तो जिस तरीके से वो बोलते थे तो बाकी पूरी सोसाइटी वही सुनती थी कि एक सेक्शन जो बोल रहा है वही सही है, और सारे लोग उसको इंटरप्रेट नहीं कर पाते थे। देर वॉज नथिंग दैट रिलीजियस आइडियोलॉजी कुड नॉट परसुएड पीपल टू डू। लोगों को वो जो बोलते थे रिलीजन के नाम पे, बेचारे लोग उस पर मानते थे। डिप्रेसिंग पोजिशन ऑफ वुमेन, मैंने बताया आपको, सोशल कंडीशन वे इक्वली डिप्रेसिंग। मोस्ट डिस्ट्रेसिंग वॉज द पोजिशन ऑफ वुमेन। अटेम्प्ट टू किल फीमेल इन्फेंट्स एट बर्थ वे नॉट अनयूजल। चाइल्ड मैरिज था एक प्रैक्टिस ऑफ पॉलीगेमी जो था। कुलीनिज्म एक प्रैक्टिस था। इवन ओल्ड मैन जो है यंग गर्ल से को वाइफ बना सकते थे। सेवरल वुमेन हार्डली हैड अ मैरिड लाइफ विद द नेम, येट हायर कास्ट व्हेन देयर हस्बैंड डाइड दे वर एक्सपेक्टेड टू कमिट सती। सती एक कुप्रथा जो थी, जिसको कि राजा राम मोहन रॉय ने अपने एफर्ट से विलियम बेनडिक्ट के साथ मिलकर 1829 में एबॉलिश किया था। द कास्ट प्रॉब्लम, एज आई टोल्ड यू, कास्ट वॉज अ मेजर अनदर प्रॉब्लम ऑफ द इंडियन सोसाइटी। सेग्रीगेशन का, हायरार्की का एक कॉन्सेप्ट लेके आता है। रिचुअल स्टेटस का कॉन्सेप्ट लेके आता है। बॉटम ऑफ द लैडर केम द अनटचेबल्स, शेड्यूल कास्ट, जिनके साथ बहुत बुरा व्यवहार किया जाता है। एंड अनटचेबल सफर फ्रॉम न्यूमरस सीवियर डिसेबिलिटीज एंड रेस्ट्रिक्शंस, जैसा मैंने आपको एग्जाम्पल दिया स्टार्टिंग में। सिस्टम जो है लोगों को फोर्स करता है कि अलग अलग ग्रुप्स में बच जाए वो लोग, और स्प्लिंटर कर जाए अलग अलग ग्रुप्स में। मॉडर्न टाइम्स में एक मेजर ऑब्स्टिकल है ग्रोथ में, क्योंकि एक यूनाइटेड नेशनल फीलिंग नहीं रहेगी। अगर डेमोक्रेसी में अगर आपको एक नेशनल फीलिंग आपको स्प्रेड करना है, तो ये आपको यूनिटी आपको लेके आनी है, लेकिन उस टाइम पे ऐसा कुछ नहीं था। कास्ट कॉन्शियसनेस विथ रिगार्ड टू मैरिज प्रिवेल्ड ऑल्सो अमंग मुस्लिम क्रिश्चियंस सिक्स, जो कि अनटचेबिलिटी वो अपने रिलीजन में भी प्रैक्टिस करते थे। तो ऑपोजिशन था टू वेस्टर्न कल्चर। एस्टैब्लिशमेंट ऑफ कॉलोनियल रूल इन इंडिया वॉज फॉलोड बाई अ सिस्टमैटिक अटेम्प्ट टू डिसेमिनेट कॉलोनियल कल्चर और आइडियोलॉजी एज अ डोमिनेंट कल्चरल करंट। फेस विद द चैलेंज ऑफ द इंट्रूजन ऑफ कॉलोनियल कल्चर, एन अटेम्प्ट टू री इन्वोग्रेट ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन एंड रियलाइज द पोटेंशियल ऑफ ट्रेडिशनल कल्चर डेवलप ड्यूरिंग द 19th सेंचुरी। तो ये भी एक उसमें से एक वेस्टर्न कल्चर को अपोज करने के चक्कर में भी ये एक चीज होती है। एनी डाउट्स एनीवन?
अब न्यू अवेयरनेस आता है अमंग एनलाइटेन इंडियंस. कुछ एजुकेटेड और एनलाइटेन इंडियंस हैं, उनके अंडर कुछ एक एनलाइटनमेंट आ रही है, एक उन्हें नॉलेज मिल रही है कि कुछ चेंजेस आ सकते हैं सोसाइटी में. इम्पैक्ट ऑफ मॉडर्न वेस्टर्न कल्चर एंड कॉन्शियसनेस ऑफ डिफीट बाई फॉरन पावर गिव बर्थ टू अ न्यू अवेकनिंग. देयर वॉज अवेयरनेस कि वास्ट कंट्री जो इंडिया है वो हैड बिन कॉलोनाइज बाय अ हैंडफुल ऑफ फॉरनर्स बिकॉज ऑफ वीकनेस विद इन द इंडियन सोशल. तो कहीं ना कहीं ये रियलाइजेशन हुआ कि एक हैंडफुल ऑफ ब्रिटिश जो हैं आके यहाँ पे इतने बड़े कंट्री को रूल कर रहे हैं. तो इम्पैक्ट ऑफ जो वेस्टर्न कल्चर है एंड कॉन्शियसनेस ऑफ डिफीट बाय फॉरेन पावर, ये एक नई अवेकनिंग को जन्म देता है. और देयर वॉज अवेयरनेस कि एक वास्ट कंट्री जैसे इंडिया है एक हैंडफुल ऑफ फॉरनर्स से डिफीट हो सकता है, क्योंकि यहाँ का इंडियन सोशल कल्चर जो है, इंडियन सोसाइटी का जो स्ट्रक्चर है और कल्चर जो है, वो काफ़ी उसमें काफ़ी ज़्यादा वीकनेसेस हैं. समटाइम इट सीन दैट इंडिया हैड लैग बिहाइंड इन द रेस ऑफ सिविलाइजेशन. ऐसा कुछ टाइम पे के लिए लगा जब एनलाइटनमेंट आया, रिनेसा मूवमेंट आया यूरोप में. दिस प्रोड्यूस्ड डाइवर्स रिएक्शन. सम इंग्लिश एजुकेटेड बंगाली यूथ डेवलप्ड रिवल्शन फॉर रिलीजन एंड कल्चर, गेव अप रिलीजियस आइडियाज ट्रेडिशंस. और यहाँ पे बंगाल में जैसे हमने देखा कि जो भी रिलीजन में वीकनेसेस थी उसके अगेंस्ट कुछ यूथ लोग जो हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वहाँ पे एक रियलाइजेशन होता है कि जो रिलीजन में कुछ इलॉजिकल चीजें हैं उसको हम छोड़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं. फैक्टर्स जो है सच एज ग्रोथ ऑफ नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स, इमर्जेंस ऑफ न्यू इकोनॉमिक फोर्सेस, स्प्रेड ऑफ एजुकेशन हो रहा था, पढ़ रहे थे लोग, फॉरेन कल्चर्स के बारे में जान रहे थे. फिर उन्हें धीरे धीरे समझ आता है कि जो फॉरेन कल्चर्स हैं वो क्यों सोशली और कल्चरली धीरे धीरे स्ट्रांग होते जा रहे हैं जबकि इंडिया में रिग्रेसिव स्टेट बना हुआ है. तो इस तरीके के कंपेरिजन से वो समझते हैं कि इंडिया में भी कुछ रिफॉर्म्स की सख्त जरूरत है. इम्पैक्ट ऑफ मॉडर्न वेस्टर्न आइडियाज और कल्चर भी एक था. इंक्रीज अवेयरनेस ऑफ वर्ल्ड स्ट्रेंथन रिजॉल्व टू रिफॉर्म. जैसे मैंने बोला आपको, फॉरेन से अगर कोई कनेक्शन हो, या तो लोग जा रहे थे या वहाँ से कोई कम्युनिकेशन के थ्रू या पढ़ाई के थ्रू, तो वो पूरे वर्ल्ड के बारे में उनको नॉलेज मिल रही थी. फिर वो कंपेयर कर रहे थे कि इंडिया क्यों पीछे रह जा रहा है, इंडिया इन सोसाइटी में रिग्रेसिव थॉट्स अभी भी क्यों हैं. तो ये एक रीज़न था. सोशो कल्चरल रीजनरेशन ऑफ इंडिया बाय द 19th सेंचुरी वॉज ओकेजन बाई कॉलोनियल प्रेजेंस बट वॉज नॉट क्रिएटेड बाई इट. ठीक है, सोशल और आइडियोलॉजिकल बेस मतलब कौन लोग थे जो इसका पार्ट बन रहे थे. मिडिल क्लास बेस था इसका एक. सोशल बेस जो है रीजनरेशन का वॉज द न्यूली इमर्जिंग मिडिल क्लास एंड द एजुकेटेड. एजुकेशन बहुत ज़रूरी होती है, इसीलिए जो है एजुकेशन को हमेशा से एक वैल्यू किया गया है, क्योंकि जब एजुकेशन आती है तो लोगों का थॉट प्रोसेस चेंज होता है, उनके अंदर प्रोग्रेसिव थॉट्स आते हैं और फिर वो सोसाइटी में नए नए पॉजिटिव चेंजेस ला सकते हैं. तो इंटेलेक्चुअल्स जो थे वो देर वॉज वो जो इंटेलेक्चुअल्स हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वही इस रिफॉर्म मूवमेंट का कहीं ना कहीं सबसे बड़ा बेस बन के उभरते हैं. 19th सेंचुरी इंटेलिजेंसिया जो था सर्च फॉर इट्स मॉडल इन द यूरोपियन मिडिल क्लास. यूरोप में भी ऐसा ही कुछ हुआ था, तो उसी सिमिलर लाइन पे इंडिया में भी उसको फॉलो करने की कोशिश की जाती है. जो वेस्टर्न एजुकेशन पढ़ रहे हैं ब्रिटिश के थ्रू, वेस्टर्न एजुकेशन का पार्ट बन रहे हैं, हैड ब्रॉट अबाउट द ग्रेट ट्रांसफॉर्मेशन इन द वेस्ट. उन्होंने पढ़ा कि यूरोप में भी मिडिल क्लास इस तरीके से चेंजेस लाता है, तो वही चीज़ वो यहाँ पे भी इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं. ठीक है, सो दिस इज द मिडिल क्लास बेस जो है, सोशो आइडियोलॉजिकल बेस जो है, मेजरली मिडिल क्लास जो एजुकेटेड इंटेलिजेंसिया है वो रहता है. राजा राम मोहन रॉय के बारे में है. अलग अलग रैशनल्स हैं, रैशनल अप्रोच टू स्टडी ट्रेडिशन. ट्रेडिशन भी पढ़ रहे हैं तो उसको रैशनली पढ़िए, लॉजिकली पढ़िए. और ये उसी का एक एक्सप्लेनेशन है, अलग अलग लीडर्स ने इस पॉइंट को कैसे इंटरप्रेट किया है. जो इंटेलेक्चुअल क्राइटेरिया है, इंटेलेक्चुअल क्लास है. इस रिफॉर्म मूवमेंट में यूनिटी आती है अलग अलग रिलीजन से, अलग अलग रिलीजन के लोग, अलग अलग कास्ट के लोग, अलग अलग रीजन के लोग सेम रिफॉर्म मूवमेंट्स को कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हैं, कहीं ना कहीं उसके राइज में हेल्प करते हैं. क्यों? क्योंकि वो सारे रिफॉर्म मूवमेंट्स रैशनल पे बेस्ड हैं, किसी रैशनल पे बेस्ड हैं, रिलीजियस यूनिवर्सलिज्म पे बेस्ड हैं, ह्यूमैनिज्म पे. कुछ ऐसे आइडियाज थे जो कि सारे रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स को कनेक्ट कर रहे थे. तो इसीलिए एक यूनिटी आती है इंटेलेक्चुअल्स के बीच में, जो अलग अलग रीजन रिलीजन से आते हैं, लेकिन उनमें सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स को लेकर कहीं ना कहीं एक मेजर यूनिटी बनी रहती है.
वुमेन की कंडीशन काफ़ी बुरी थी उस टाइम. दे इंजॉयड नो स्कोप ऑफ गिविंग एक्सप्रेशन टू देयर टैलेंट्स. दे वर सप्रेस्ड बाय प्रैक्टिसेस. पर्दा सिस्टम था. अर्ली मैरिज हो जाती थी. बैन ऑन विडो री मैरिज सती था उस टाइम पे. बोथ हिंदू एंड मुस्लिम वुमेन वे इकोनॉमिकली एंड सोशली डिपेंडेंट ऑन मेल रिलेटिव्स. वाइल जो एजुकेशन था वॉज जनरली डिनाइड टू देम. हिंदू वुमेन डिड नॉट इन्जॉय द राइट टू इनहेरिट प्रॉपर्टी और टू टर्मिनेट अनडिजायरेबल मैरिज. मुस्लिम वुमेन जो है कुड इनहेरिट प्रॉपर्टी बट ओनली हाफ एज द मैन कुड डू. तो इस तरीके से हम मेन और वुमेन के बीच में काफ़ी डिफरेंसेस देख रहे हैं और जो वुमेन है काफ़ी कुछ सफ़र कर रही हैं इन द सोसाइटी. सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स जो हैं फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट्स लेड बाई एनलाइटेंड वुमेन देमसेल्स एंड लेटर फ्री इंडियाज कॉन्स्टिट्यूशन हैव डन मच फॉर द इमेंसिपेशन ऑफ वुमेन. काफ़ी कुछ चेंज हुआ है बट स्टिल इन द सोसाइटी वी नीड मच रिफॉर्म फॉर द इक्वालिटी ऑफ मैन एंड वुमेन. रिफॉर्मर्स जो थे बेसिकली अपील टू द डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिविजुअल एंड इक्वालिटी एंड आर्ग्यू टू बोल्स्टर देयर अपील दैट ट्रू रिलीजन कुड नॉट सैंक्शन इनफीरियर स्टेटस टू एनी वन स्पेशली वुमेन. दे रेज द वॉइस अगेंस्ट द डिग्रेडिंग कस्टम सच एज पॉलीगेमी पर्दा चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रिक्शंस ऑन रो. तो इस तरह के जितने भी रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे तो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स में हम देखेंगे कि किस तरीके से उन सारी कुप्रथाओं के अगेंस्ट एक वॉइस जो है भर के आती है. कुछ लेजिस्लेटिव मेजर्स लिए गए थे फॉर वुमेन. दिस इज अ लिस्ट. यू कैन हैव अ लुक एट दिस. याद रखिएगा ईयर याद रखना है आपको कौन सा एक्ट कब पास हुआ था. बेसिकली यू हैव टू रिमेंबर दैट. ये सारे ऐसी कोशिशें थी जो वुमेन को कहीं ना कहीं एक इक्वल जगह सोसाइटी में देने के लिए कहीं ना कहीं ये एक्ट्स जो हैं पास किए गए थे. ओके सो दिस इज अबाउट द सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स पार्ट वन एंड रेस्ट वील कंटिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर ऑल्सो. वी आर गोइंग टू कंटिन्यू the same topic. We'll continue and see how social religious reform movements in different parts of the society, different parts of the country, अलग अलग जो sects उभर के आए या अलग अलग जो groups उभर के आए जो इस social religious reform movements में एक catalyst की तरह काम करते हैं. So that we are going to see in the next class and today, this is it for today. Thank you for joining. I hope you're studying well. Very less time is left. Keep revising. Keep appearing for mocks. And keep, you know, have a look at your syllabus, your mock tests and marks, whatever your marks you're getting in your mock tests. Keep a look on that also. Keep a tab on that. And all the best. Thank you for joining everyone. I'll see you in the next lecture. Good luck. Good night, all of you.